Good afternoon to one and all present today. On behalf of Thakur College of Engineering and Technology, I welcome all of you for the webinar on Opportunity Post-COVID-19 for Freshers. Let me start the webinar with a quote, which portrays the motto of today's webinar. Lucky people get opportunity, brave people create opportunity, and the winners are those that convert problems into opportunity. Today, in this pandemic situation, India and all Indians prove themselves to be winners. This COVID-19 has created many opportunities in all walks of life. Today, our national mission is to march towards self-reliance, Atmanirbhar Bharat. And in this journey, all micro, small, and medium businesses have to be a torch bearer. Keeping this in mind, we at Thakur College of Engineering and Technology, candidly, Mumbai has taken this initiative to organize a webinar at national level. Today, amongst us, we have the gracious presence of Shri Shailendra Singh Ji, Assistant Director, MSME Development Institute, Mumbai. Our Principal, Dr. B.K. Mishra, Vice Principal, Dr. Devin Shah, Dean Academic, Dr. R. R. Sadamkar, our TPO, Dr. Zaheer Alam, and myself, Dr. Kamal Shah, who is working here as a Dean Research and Development. We are supported by our team of faculty members and staff. Today, Shailendra Sir will be discussing about various support policies designed by MSME for fresh graduates if they want to become the entrepreneur and start their own venture. This reminds me one thing. We all have seen the circus. In that, acrobats do lots of activities, fearlessly on the ropes and swings. Why they are fearless? They are fearless because there is always a safety net to support them. In the case of today's situation, MSME Ministry and all its schemes are like a safety net for all the entrepreneurs. Now I request Dr. B.K. Mishra, our principal, to share his view on the today's webinar. Hello. Am I audible? Yes, sir. Yes. Okay, yes, sir. Yes. Please go ahead. Can I go ahead? Yes, sir. Please go ahead. Yes. So, good morning to all of you. So, today's speaker, Dr. Shailendra Singh. Members on the dais, of the dais, participants, the students, and all the faculty who are attending the programs, technical staff. It's my duty to welcome you all to this August gathering, which is going online, and it is live on two platforms, that is YouTube and Facebook. So as Thakur College of Engineering and Technology, which has started in the academic year 2001 with the objective to provide quality education, the education which is contemporary to the global need, and therefore always we strive to look for the quality, the relevance and the sustainability. Based on this philosophy, the institute is built. In the process, we have adopted lot many best practices, innovative practices, and one of the recent practices that we have adopted is to going online for our all educational needs. So today's seminar, which is based on the post-COVID, what will be the placement scenario, what will be the preparedness of the placement
particularly from the graduates coming out from the campuses. Now today, if you will see, we all, because of the pandemic, we are locked down in the home. We are not able to go to our offices. But then we have taken the advantage of technology, and because of the technology, today we are able to present this seminar through online. So the webinar, if you will see, it indicates that irrespective of the situation, we are going ahead with our programs. So this is how the technology has come to our rescue, and we have to take the full advantage of this. Now here, if you will see, today every graduates, they feel that what will happen to our career once we'll complete the graduation. I understand that many of the students are from final year or maybe from the third year. Those who are in the final year, they may be graduating this August. Those who are in the third year may be graduating next August. And therefore, this is always in their mind, what will be the career beyond this COVID. So believe me, today, the way we are learning the things, we are acquiring the knowledge, we are equipping ourselves with the tools, tools, techniques and technology through this online medium. This is definitely going to help us and will support us for the new avenues. Now, whenever any challenges are there, it is supplemented with the opportunity, and a lot of opportunities are going to come. So today we have our speaker, Dr. Shailendra Singh, who is going to speak on the opportunities post-COVID-19. So with this, I conclude my speech by saying that whatever the challenges are there, we should not get scared of the challenges, but then we should become fearless to face the challenges, so that challenges tomorrow, it should get converted into opportunities. So opportunity for better career, for a better settlement, for better engagement. So this is what we are looking forward. And thank you very much for hosting this program. This program is hosted by the Dean R&D, Dr. Kamal Sar, and her team, along with the training and placement cell. ICT people, they are involved with this. So my sincere thank to providing us this platforms, which is multidimensional. I'm also thankful to all the participants, those who have registered for the programs and going to attend these programs, going to get the rich learning out of this program, which they may utilize in their career. Now, I understand that some of the captains of the institutes are also with us today in this seminar. So I'm very thankful to them for joining this programs and giving the recognition to this programs. So their gracious patience, in spite of the various activities, maybe through online for the institute, they are going to be present here. So with these words, I conclude my welcome address. Thank you very much. Thank you, sir, for your inspiring words. Today we are happy that more than 1,000 people have registered for this webinar and currently watching the same from Zoom, Facebook Live and YouTube Live medium. There might be lots of questions and queries. I request all of you to please note down your queries. At the end of the webinar, you can put forward your questions through live chat platform. Till that time, the live chat facility is disabled. Now I request Mr. Shailendra Singh, Assistant Director, MSME DI Mumbai, to start the session. Sir, over to you. Okay, thank you very much. Namaskar, doston. First of all, I will thank Thakur College of Engineering and Management ki unhone mujhe opportunity di ki main apne aap ko aapke samne is form mein prastut kar saka hu. Main apne office ke sabhi sahyogiyon, mere sathi officeron, mere nideshak mohan mahoday
मेरे सीनियर्स का भी धन्यवाद करता हूँ जिनका वैल्यूएबल इनपुट्स अभी मैं आगे सारे इसमें दिखाऊंगा। सभी ठाकुर कॉलेज के मैनेजमेंट और स्टाफ भी इसमें धन्यवाद के पात्र हैं और हमारी मैडम डीन मैडम कमल शाह जिन्होंने इसको इनिशिएटिव इसको लिया ताकि हम स्टूडेंट्स के को कुछ नया बता सकें और नए इनिशिएटिव पे बात कर सकें उनको भी मैं धन्यवाद करता हूँ। इन्हीं शब्दों के साथ हम जो है आगे बढ़ते हैं। दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई डिफरेंट टाइप के असिस्टेंस के साथ आपके स्टेट में एमएसएमई डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट के नाम से आपकी हेल्प के लिए हमेशा रेडी रहता है। इसमें आप फाइनेंशियल सपोर्ट हो चाहे आरएन का फाइनेंस का हो एक्सपोर्ट इंपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन की चीज़ें हों ये सारी चीज़ें अभी इस सेमिनार में डिटेल में तो नहीं हो सकती पर यहाँ पे मैं जो लिंक दिया हूँ mymsme.gov.in इस पे आप जाइए ताकि आप भविष्य में इसमें देख करके जो मैं आगे बातें करूँगा उनको समझ सकें। दोस्तों कोई भी उद्यम के विकास के लिए वी डेफिनेटली रिक्वायर डिफरेंट टाइप ऑफ सपोर्ट जिससे जो क्योंकि आपके महाराष्ट्र में हमारे एमएसएमई टेस्टिंग सेंटर हमारे टेक्नोलॉजी सेंटर IDMI मुंबई और हमारे औरंगाबाद में टेक्नोलॉजी सेंटर इंडो जर्मन टूल रूम IGTR औरंगाबाद हमारे NSIC और कोर्ट बोर्ड ये सभी महाराष्ट्र में आपको सेवा के लिए आपके डिफरेंट तरह के मार्गदर्शन के लिए और तरह तरह के वहाँ पे आपके काम उद्यम की सरलता के लिए ये जो है उपस्थित हैं। इसमें खादी एंड विलेज इंडस्ट्री कमीशन का भी ऑफिस आपके जो है अंधेरी में ही है तो ये सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि आपको किसी न किसी तरह से और किसी न किसी रूप में आपको एक उद्यम करने के लिए सहायता करेंगे। अगर स्टूडेंट्स कुछ चाहते हैं कि उनको कुछ नया स्किल चाहिए तो डेफिनेटली हमारे टेक्नोलॉजी सेंटर्स पे जाकर के वो नया उद्यम नई टेक्निक सीख सकते हैं ये सब चीज़ें भी हैं और डिफरेंट स्कीम के माध्यम से हम आपके स्टेट में डिफरेंट तरह से काम करते हैं। ये उसका एक स्ट्रक्चर है जो कि आप देख सकते हैं। तो हमारे देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए एक MSME का जो हमारा ऑफिस है वो हमारे स्टेट इंडस्ट्रियल जो डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर है उनके हमारे जो अधिकारी लोग हैं उनके साथ मिलके भी हम सारे देश जो है डिस्ट्रिक्ट का इंडस्ट्रियल प्रोफाइल तैयार करते हैं। उस इंडस्ट्रियल प्रोफाइल के डाटाबेस को इस्तेमाल करके हमारे जो नए पोटेंशियल एंटरप्रेन्योर्स हैं वो बहुत सी चीज़ सीखते हैं। इसलिए इस सारे पूरे वेबिनार में हमारे वो डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर के जो GMDICs हैं जो ऑफिशियल्स हैं वो भी बहुत धन्यवाद के पात्र हैं क्योंकि इन COVID-19 की इस कठिन परिस्थिति में सारे ऑर्गेनाइजेशन कहीं ना कहीं मिल करके और अपने घरों से या वर्क फ्रॉम होम से अभी भी हम इंडस्ट्री को डिफरेंट फॉर्म में सपोर्ट कर रहे हैं। दोस्तों ये जो पूरा स्क्रीन में इस समय दिख रहा है इंडस्ट्रियल जो सपोर्ट स्ट्रक्चर है ये आप देख के समझ लेंगे कि कैसे हम जो है पूरी कंट्री में और पूरे स्टेट में काम करते हैं। इंडस्ट्रियल जो हमारे इसमें लेफ्ट हैंड साइड में हमारे ऑर्गेनाइजेशन दिए हैं और स्टेट लेवल के ऑर्गेनाइजेशन जो इस एंटरप्रेन्योरशिप को सपोर्ट करते हैं वो राइट हैंड साइड में दिए हुए हैं और डिफरेंट इंडस्ट्रियल एसोसिएशंस NGO और बैंक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी इसमें इन्वॉल्व रहते हैं सारी चीज़ें हैं। तो इस हमारा जो MSME डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट है उसके अलावा भी महाराष्ट्र में हमारा दूसरा ऑफिस है MSME डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट नागपुर। आप जो है उसमें से वहाँ पे हमारे जो 11 डिस्ट्रिक्ट हैं वो वहाँ पे वो लोग उनको देखते हैं तो अगर 25 डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड जो भी क्वेरीज है वो तो सब चीज़ें आती हैं हम लोग विजिट करते रहते हैं और पूरे स्टेट में डिस्ट्रिक्ट वाइज विलेज लेवल में जा करके हम उद्यम को बढ़ावा देते हैं डिफरेंट टाइप की ट्रेनिंग डिफरेंट टाइप की सपोर्ट को सपोर्ट करते हैं। आगे चलते हुए आपको थोड़ा संक्षेप में मैं बता देता हूँ MSME डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट जो है जो हमारा क्या क्या सपोर्ट करते हैं। पॉलिसी प्रमोशन मेजर फॉर MSME सेक्टर जितनी भी अनाउंसमेंट हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं MSME सेक्टर से रिलेटेड है वो सारे हम जनता तक पहुंचाते हैं हमारे ऑफिस में विजिट के माध्यम से चाहे वो डिफरेंट जो है वेबसाइट के माध्यम से या हम स्वयं कहीं पर प्रेजेंट होकर के ये सब करते हैं। हमने अपने ऑफिस में एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट सेंटर खोला है हमारे ऑफिसर्स हमारे जो है स्टाफ हमेशा से वहाँ पे रहते हैं और आपकी सपोर्ट के लिए वो गाइडेंस के लिए हमारे सभी ऑफिसर्स इसमें सहयोग करते हैं जो जिस डिसिप्लिन का है उस डिसिप्लिन के से संबंधित कोई अगर क्वेरी लेके आता है तो भी और अगर उसके नहीं है तो भी हम उस सेक्टर में आपकी मदद करने के लिए हमेशा ऑफिस में रहते हैं। तो प्रमोशन ऑफ क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम इस पर आगे डिटेल में मैं जाऊँगा कि कैसे इंडस्ट्रियल जो क्लस्टर्स हैं वो सब के माध्यम से कैसे स्टूडेंट्स के लिए आने वाले समय में तरह तरह की अपॉर्चुनिटीज आएंगी क्योंकि डिफरेंट जो क्लस्टर्स हैं वो प्रपोज्ड हैं डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में उनके इंफॉर्मेशन हमने भेजा है
और सरकार भी उस दिशा में डिफरेंट टाइप की चीजों को करने के लिए पिछले कई दिनों से हमारे मंत्री महोदय भी डिफरेंट चैनलों डिफरेंट माध्यमों से आपने कहीं जो है सुना होगा कि कैसे जो है वो सब चीज चल रही है। तो हमारे जो है जो बैंक्स हैं उनके साथ भी मंथली बैंक जो मीटिंग होती रहती है बीच बीच, जिसको स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी मीटिंग होती है, तो जो भी ऋण जो है जो स्टार्टअप्स के लिए लोन है या क्या एनपीए है, ये सब चीजों पे चर्चा होती है और यही डाटा भारत सरकार तक बाद में बैंकों के इस रीजनल मीटिंग के बाद सिक्स मंथली मीटिंग और फिर गवर्नमेंट जो है के पास जाता है। तो आपको उस पूरे स्ट्रक्चर को इस बात को समझते होंगे आप। तो ये चीजें हैं। तो हमारा दूसरा है सपोर्ट सर्विस की हम कैसे नए उद्यमियों को नए लोगों को डिफरेंट प्रोग्राम के माध्यम से, चाहे वो इंडस्ट्रियल मोटिवेशन कैंपेन हो या 10 डेज का ईएपी प्रोग्राम हो जिसमें हम स्टूडेंट्स को न्यू कमर्स को जो है या जो है उनको कैसे ट्रेन करते हैं कि कैसे वो बिजनेस करें, स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग्स हैं, स्किल यूएसडीपी बोलते हैं, इसके माध्यम से हम ट्रेनिंग करते हैं। दूसरा है उद्यमियों के जो ग्रुप्स हैं उनके जो मैनेजर स्टाफ्स है उनके लिए स्पेसिफाइड ट्रेनिंग्स करते हैं हम, ताकि हम उनके मैनेजमेंट को डेवलप कर सकें और वो बिजनेस को कर सकें। दोस्तों इसी तरह से एग्जिस्टिंग एंटरप्रेन्योर के लिए स्कीम्स हैं और न्यू कॉमर्स के लिए भी भारत सरकार की स्कीम्स हैं। इस कठिन परिस्थिति में हमारे जो स्टूडेंट्स हैं या हमारे जो फैकल्टीज हैं या जो टीपीओज हैं, जो डिफरेंट लोग पूरे इस जो वेबिनार को फेसबुक जो है यूट्यूब या डिफरेंट माध्यम से मुझे देख रहे हैं, उन सभी को भी मैं धन्यवाद करता हूँ कि वो पर्सन्स के साथ ये चीज़ों को सुने और जन हित में और आत्मनिर्भर भारत अभियान आत्मनिर्भर बनाने के लिए ये अधिक से अधिक चीज़ों को पॉजिटिव वे में लोगों तक पहुँचाएं। तो इसके आगे मैं वेंडर डेवलपमेंट प्रोग्राम एक बिजनेस की रिक्वायरमेंट है ताकि बायर्स और सेलर्स को मिलाया जा सके। इस लेवल पे हम डिफरेंट प्रोग्राम करते हैं, चाहे वो बायर सेलर मीट के फार्म में हो, चाहे नेशनल लेवल वेंडर डेवलपमेंट प्रोग्राम है। तो ये जो हमारे उद्यमी हैं उनके लिए हम करते हैं जो ऑलरेडी एंटरप्रेन्योर हो जाते हैं। इस साल में कई बार हम डिफरेंट लोकेशन में डिस्ट्रिक्ट में जाके करते हैं। उसी तरह से एक्सपोर्ट प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन सेल हमने खोला है ऑफिस में, सो दैट हम जो है इसके विषय में डिटेल में किसी भी जिसकी इच्छा है कि वो क्या एक्सपोर्ट करना चाहता है या क्या इस सब पे वो बात कर सके, डॉक्यूमेंटेशन को समझ सके। इसके लिए जो हमारे ऑफिसर्स ऑफिस में हैं जो कि काफी हमेशा सपोर्ट करते हैं। एक चीज और इसमें मैं बताना चाहूंगा कि हमारे जो है मिनिस्ट्री के लेवल पर एक एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट की जो पूरा डाटाबेस की बुक अभी पब्लिश होने वाली है, उसको देख करके भी आप आने वाले समय में समझेंगे कि हमारे देश में कितना जो है चीज एक्सपोर्ट हो रही है और कितना हमें इम्पोर्ट करना पड़ता है। तो आप जो है जब वो चीज को पढ़ेंगे तो आप उसमें जो चीजें हैं, जो प्रोडक्ट है या जो सर्विसेज हैं, उसमें किसी में भी जाकर के आने वाले समय में एक इंटरप्राइज बन सकते हैं, ताकि हम अपने देश के एक्सपोर्ट को बढ़ा सकें और इम्पोर्ट को कम कर सकें। तभी हम जो है जो हमारा आत्मनिर्भर भारत अभियान का एक सपना है वो पूरा हो पाएगा। दोस्तों अगर अच्छा काम करेंगे तो हमारे जो है भारत सरकार की तरफ से हमारे उद्यमियों को एक नेशनल अवार्ड भी दिया जाता है। इन सब की कड़ियों में आप कभी हमारे ऑफिस में आते हैं तो डिफरेंट टाइप के हमारे पास बुक्स हैं, लाइब्रेरी में किताब हैं जो कि बहुत महंगी भी हो सकती है एक नॉर्मल व्यक्ति के लिए। वहाँ से वो डाटाबेस देख करके समझ करके अपना एक उद्यम के लिए जो उसको टेक्निकल चीजों की रिक्वायरमेंट है वो वहाँ पढ़ सकता है और देख सकता है और एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना सकता है, ताकि उसको हम जो है आगे चल के बैंक के पास प्रस्तुत कर सकें। इसी तरह से ये हमारा जो है जो डिफरेंट स्कीम्स हैं उसको पॉपुलराइज करने के लिए काम करते हैं। अभी कोविड-19 का ये जो आपत्ति आई हुई है इसमें भी हमने कंट्रोल रूम बनाया है और हम डिफरेंट टाइप के जो इससे रिलेटेड चीजें बनाने वाले लोग हैं उन पर भी हमने डाटाबेस क्रिएट किया और सरकार को पर हमारे सभी अधिकारी लोग मिलके रात दिन इस पे काम किया और उसको हमने आइडेंटिफाई करने के बाद आगे भेजा कि ये लोग हैं जो इस चीज पे एमएसएमई के सेक्टर के लोग हैं जो ये चीजें बनाते हैं जो कोविड-19 से फाइट करने में काम आने वाली है। दोस्तों अभी सरकार ने 23 तारीख को ही आइडियाज पोर्टल एक लॉन्च किया है ideas.msme.gov.in। ये कोई भी हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, हमने इसमें जितनी 20 मिनिस्ट्रीज हैं भारत सरकार की उसमें से लगभग 14 मिनिस्ट्रीज का उनकी क्या क्या स्कीम्स हैं, उस सेक्टर में वो क्या क्या सपोर्ट करते हैं लोगों को डिफरेंट फाइनेंशियल असिस्टेंट के माध्यम से, वो ideas.msme.gov.in पोर्टल में हमने दिया है। आप अभी अगर लाइव पासबुक होगा तो मैं इधर दिखाऊंगा, नहीं तो आप खुद इसको नोट कर लीजिए और उसमें देखिए, वहाँ पे आप कमेंट भी दे सकते हैं और किसी भी कंसर्न डिपार्टमेंट का जो है जो स्कीम है वो चीज आप पढ़ सकते हैं, वो आपके काम के लिए बन सकता है और उसमें आप आगे चल के एक उद्यम बन सकते हैं। दोस्तों मैं एक चीज और बताना चाहूंगा
कि champions.gov.in हमारे नए सेक्रेटरी साहब आए हुए हैं, उनका एक विजन है कि हम ऐसे 100 एंटरप्रेन्योर बनाएं पूरे देश में, जो कि अभी छोटे होंगे, एमएसएमई सेक्टर के होंगे, लेकिन आगे आने वाले 5 या 10 सालों में वो जो है एक बहुत बड़ा कंपनी बने, ग्लोबल कंपनी बने, ऐसा सपना लेकर के स्मॉल हैंड टू मेक यू बिग, ये जो है जो सपना है इस पे करने के लिए champions.gov.in में आप जाइए और देखिए। पैकेज अनाउंसमेंट फॉर एमएसएमई जो हुआ है उसमें बहुत जो चीजें एमएसएमई सेक्टर के लिए भारत सरकार ने अनाउंस किया है वो कहीं ना कहीं एमएसएमई सेक्टर को के लोगों को डिफरेंट सेक्टर में प्रोत्साहन देगी और उनको ही सपोर्ट करेगी। वो चीजें मैं शॉर्ट में थोड़ा कवर करूंगा। उसी का एक पार्ट है कि एमएसएमई की डिफिनेशन का भी चेंज हो गई है। सब लोगों ने जो इस लाइव माध्यम से मुझे देख रहे हैं किसी न किसी जगह पर वो सब चीजें पढ़ी होंगी। तो ये वो जो वेबसाइट है वहाँ पे सारा दिया हुआ है, मैं इस पे ज्यादा डिटेल में नहीं जाता हूँ। आप जाइए, आप जो है उस पे स्टडी करिए। आगे चलते हैं हम बिजनेस की जो समस्याएं हैं, सस्टेनेबिलिटी या बिजनेस है उस पे बहुत केस स्टडी और स्टडी की जरूरत है। तो जो हमारे प्रोफेसर लोग हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो इन चीजों को समझें कि अभी जब खाली समय है तो कैसे हम उन चीजों को कर सकते हैं। अगर हम कोई उद्यम करते हैं उसको सक्सेसफुल बनाने के लिए आने वाले समय में हमें क्या क्या चीजों की जरूरत होगी। इसी तरह से इंडस्ट्री 4.0 के लिए तैयार होना होगा और स्टूडेंट्स को भी उसमें कुछ नॉलेज रखना होगा ताकि वो इम्प्लॉयबल हो सके। तो उसके चीजें जो चीजें हैं IoT जो इंटरनेट ऑफ थिंग्स जो आप लोग बोलते हैं कॉलेज लोगों में पढ़ते हैं, वो सब चीजें कैसे आने वाले टाइम समय में इसमें सपोर्ट करेंगी, वो सब चीजों के लिए भी आप इस समय तैयार हो सकते हैं। अलाइनमेंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड बिजनेस की जरूरत पड़ सकती है उस सिचुएशन में जब बहुत सा वर्क फोर्स इधर से उधर हो रहा है और कहीं का कहीं जा रहा है। उस इस परिस्थिति में आप एक ऐसी कंपनी बन सकते हैं जो इनको एक डाटाबेस क्रिएट करें और बताएं कि ऐसा जो है स्किल्ड पर्सन, ऐसे एम्प्लॉय, ये सब चीजें यहाँ पर हैं। वो भी एमएसएमई सेक्टर का एक सर्विस इंटरप्राइज का ही रूप होगा और एक जो है प्रॉब्लम एक आपके लिए एम्प्लॉयमेंट की या एक प्रॉब्लम है एक समय जो है इंटरप्राइज का रूप ले सकती है। तो रीस्किलिंग की जरूरत पड़ सकती है क्योंकि हो सकता है कि आपको जो आप एजुकेशन पाए हुए हों वो एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट के लिए ना हो, ये सब चीजें भी देखना पड़ेगा हमको। और रीस्किलिंग के लिए ही हमारे टेक्नोलॉजी सेंटर और हम खुद मिलके मैंने पहले बताया कि डिफरेंट टाइप की स्किल का हम आयोजन करते हैं डिफरेंट माध्यम से। रिलोकेशन ऑफ बिजनेस की जरूरत पड़ सकती है। हमारे मिनिस्टर साहब भी डिफरेंट माध्यम से देखा होगा आपने, यूट्यूब के माध्यम से चैनलों पर बताते हैं कि कैसे नए हाईवे जाएंगे और जो लैंड सस्ता है। डिफरेंट मैंने वो कई वेबिनार अटेंड किए जिसमें डिफरेंट जो उद्योगपति हैं, उद्यमी लोग हैं, उनको भी उन्होंने बोला कि कैसे हाईवे के किनारे जो जमीन सस्ता है, जरूरी नहीं कि मुंबई जैसे बड़े शहर में किसी बिग सिटी में हम ज्यादा देर तक ये चीज कर पाए। जगह की कमी, इन्वायरमेंट अच्छा ना होना और जो रीलोकेशन आप जो हमारा जो लेबर्स है वो सब जब ये ऐसा हो रहा है तो हो सकता है कि आपका जो बिजनेस है यहाँ पर आपको रूरल एरिया में रिलोकेट करना पड़े। तो उसी के लिए गवर्नमेंट डिफरेंट टाइप के क्लस्टरों पर विचार कर रही है, डिफरेंट टाइप के क्लोज स्टोरेज और जो चीजें हैं वो हाईवे के किनारे पूरे इंडिया में हर जगह आएंगी। तो ये सपना कि मैं सिर्फ सिटी में ही रह के बिजनेस कर सकता हूँ, उसमें थोड़ा चेंज हमें लाना पड़ेगा आने वाले समय में, ताकि हम जो है आत्मनिर्भर भारत की जो पूरी मुहिम है उसमें देख सकें। आपका जो कॉलेज जो है कॉलेज है ठाकुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, उसमें मैं कई बार विजिट किया हूँ, आपके पास अच्छी सुविधाएं हैं और इस बात के लिए आपके मैनेजमेंट को मुझे धन्यवाद देना चाहिए कि उन्होंने इतना अच्छा इन्वेस्टमेंट किया और इतना अच्छा जो है डिफरेंट डिपार्टमेंट हैं, बिल्डिंग्स हैं, ऑडिटोरियम्स हैं, इवन आपने इंक्यूबेशन के लिए अलग से बिल्डिंग बना दिया। तो ये बहुत ही अच्छा है कि जो नए एंटरप्रेन्योर्स आएंगे आपके आसपास के, अदर देन आप जो आपके स्टूडेंट्स हैं, अदर देन जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स आपके यहाँ पर हैं उस एरिया में, उनको आप सपोर्ट के लिए कैसे जो सपोर्ट करते हैं वो बहुत अच्छा फैसिलिटी है। इससे रिलेटेड जो इंक्यूबेशन सेंटर का जो है रिकग्निशन है उसको हमारे मिनिस्ट्री ने ऑलरेडी अपने कॉलेज को दिया है और आने वाले समय में उसमें जो काम होगा उसकी जो आगे प्रोसीडिंग्स होगी उसमें मुझे लगता है जरूर आपको कुछ फाइनेंशियल सपोर्ट मिलेगा, इससे हम और नए एंटरप्रेन्योर्स को सपोर्ट कर सकेंगे और नया इंफ्रास्ट्रक्चर इसके लिए बना सकेंगे। इसी तरह से एडवाइजरी सपोर्ट की जरूरत पड़ सकती है नए उद्यमियों को भी और पुराने उद्यमियों को भी, या हमारे स्टूडेंट्स जो है एक पर्टिकुलर एरिया में एक्सपर्टाइज लेकर के ऐसा एक इंटरप्राइज बन सकते हैं, या इसके लिए आप हमारे ऑफिस में भी आ सकते हैं, हम तो ये काम करते ही हैं। एक आवश्यकता हो सकती है यहाँ पर COVID-19 की जो है लोग मेंटली जो है कुछ तो उनको प्रॉब्लम हो जाए,
या उनका हेल्थ अच्छा ना रहे, और इसलिए डिफरेंट टाइप के सर्विस इंटरप्राइज का जनरेशन भी आने वाले टाइम में होगा। हमें ईज ऑफ एक्सेस टू फाइनेंस के लिए गवर्नमेंट ने बहुत चीजें अनाउंस की हैं, और हमें आशा है कि अब हम जो भी गाइडलाइंस आएंगी, मुझे लगता है आज के अखबारों ने भी उस चीज को कवर किया है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया है उसको, आज कैबिनेट ने शायद कल ही दे दिया था, तो आज के न्यूज पेपर्स में उसको कवर किया गया है। तो हम जो है जो ही ऐसी चीजें हमारे पास आएंगी, हमारे सभी अधिकारी और हम लोग मिलकर जनता की समस्याओं के समाधान के लिए उस पर काम करेंगे ताकि उनको इजीली सब चीज मिल सके। दोस्तों इसके बाद हम देखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, जो लो कॉस्ट है, प्रॉफिटेबल बिजनेस एंड लो कॉस्ट को हम कहीं नहीं छोड़ सकते, इसी से हम देश में कम्पिटेटिव बन सकते हैं। तो जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो जो भी बिजनेस करना चाहें, जो टीपीओज हैं, जो स्टूडेंट्स, इस पे जरा कवर देखें कि कैसे प्रोजेक्ट रिपोर्ट एक बाइबल बनाया जा सकता है, और जो भी बिजनेस है जब तक वो प्रॉफिटेबल नहीं होगा, लो कॉस्ट नहीं होगा मार्केट में, उसको कम्पिटिटिवनेस बनाने के लिए ये जरूरी है कि हम इन चीजों पर देखें। और अभी खाली समय है तो हम इन पर विचार भी कर सकते हैं कैसे हम एनर्जी इफिशियंट बने, हमारा बिजनेस लो पावर कंजम्पशन करके लोग जो है अपना प्रोडक्ट को कैसे लो प्राइस में ला सकता है, एंड हम खुद कैसे एनर्जी इफिशियंट बन सकते हैं इस समय जब एनर्जी कम जरूरत है, तो कैसे हम लो कैलोरी इनटेक करें जो कि हम खुद स्वस्थ रहें, क्योंकि एक एंटरप्रेन्योर को ये सब चीजें देखनी पड़ती है, उसको बहुत सी समस्याएं आएंगी फाइनेंस की, उसके एम्प्लॉय जो हमारे लेबर की समस्या, फैमिली प्रॉब्लम। तो एनर्जी इफिशियंट बिजनेस का मतलब हो गया कि हमें भी एनर्जी इफिशियंट बनना है, कैलोरी मैनेजमेंट सीखना है पर्सनल, इसमें भी बहुत से इंटरप्राइज आने वाले समय में होंगी, और ऑलरेडी इस पे बहुत से इंटरप्राइज आ चुके हैं, क्योंकि आपको हेल्थ आपकी पर्सनल गाइडेंस के लिए वो सब एमएसएमई सेक्टर में आते हैं तो गाइड करते हैं, और आप एनर्जी ऑडिटर या वो सब चीजें करते हैं पावर सेक्टर में, उसका भी देखा आपने अनाउंस हुआ है, वो मैं आगे कवर करूंगा। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि एनर्जी एफिशिएंसी पर अगर बात नहीं करें तो हमारा कोई भी एंटरप्रेन्योर या कोई भी पर्सनल व्यक्ति उसके बिना अछूता रहेगा। इसके बाद हम देखते हैं कि न्यू एरिया ऑफ बिजनेस क्या होंगे, हमारे जिंदगी का जो है सैनिटाइजर और मास्क एक पार्ट बन जाएंगे जब तक कि ये समस्या नहीं जाएगी। तो मुझे लगता है कि बहुत से सपोर्टिंग सिस्टम मटेरियल रिसर्च इस पे जो चालू है, उसके कारण जो है हम देखेंगे कि जो है न्यू एरिया ऑफ बिजनेस पर हमें सोचना पड़ेगा। और अभी हम जब घरों पर हैं, सारे स्टूडेंट्स हैं, उनको भी इस पे विचार करना चाहिए, उससे रिलेटेड जो ट्रेनिंग्स हैं वो आने वाले समय में जैसे गाइडलाइन भारत सरकार से आएगी तो एक्सपर्टाइज कंपनियां आएंगी, उस पर ट्रेनिंग भी होंगी, इसलिए न्यू एरिया या बिजनेस पे बात करना बहुत जरूरी है। और वो क्या क्या होगा उसमें बहुत से ज्यादा चीजें मैं इधर आपको थोड़ा इंडिकेशन दूंगा कि कैसे न्यू एरिया बिजनेस एक रूरल इंडिया को अर्बन एरिया से कनेक्ट करेगा, चाहे वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हो या जो डिफरेंट फाइनेंशियल डिफरेंट सेक्टर में जो अनाउंसमेंट हुए हैं, चाहे वो कोल्ड स्टोरेज का बनाना हो, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करना हो, या फिर हमारे जो जरूरी चीजें हैं उसके लिए अनाउंसमेंट हो, हनी मिशन हो, बांबू मिशन हो, ये सब चीजें जो हैं आने वाले समय में भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए ही दिशा में काम करेंगी, और इनमें काम करने वाले और इनको काम करने वाले ये सारे हमारे जो है एमएसएमई के ही उद्यमी होंगे, क्योंकि अगर जो ये सब चीजें उसी के हिसाब से चल रही हैं। तो दोस्तों चाइना सेंट्रिक बिजनेस, हमारे मिनिस्टर साहब भी बहुत जगह ये चीज बोल चुके हैं, और हम भी उनसे सीख करके, मैं और आप सब ये जानते हैं कि जब चाइना से ये चीजें जो कोविड-19 की सिचुएशन आई है, तो अगर कुछ अपॉर्चुनिटी हमको मिलती है, कुछ देश के बिजनेस इधर शिफ्ट होते हैं तो एक लार्जेस्ट जो है उस पर जैसा कि हमें जो सुना है हमने जो टॉप लेवल पर उस पर बात चल रही है कि कैसे हम इस चीज का फायदा उठा सकें, ताकि दूसरे देश की जो कंपनियां हैं वो तो चाइना में हैं और इंडिया में भी जा डूइंग बिजनेस रैंकिंग सुधार सकें, तो उस पर गवर्नमेंट काम कर रही है, वो आपका काम नहीं है। जब भी वो सब चीजें आ जाएंगी तो आपको पता चलेगा, इसका मतलब मुझे बताने का ये है कि इस पर ऑलरेडी काम हो रहा है, और आपको बहुत इसमें भी इस सेक्टर में भी काम करने का और जॉब का अपॉर्चुनिटी हो सकता है, या उस जो है उन कंपनियों के आप छोटे एक सप्लायर बन सकते हैं, एक एमएसएमई एंटरप्रेन्योर बन करके भी आप उसका पार्ट बन सकते हैं। तो न्यू क्लस्टर और अपॉर्चुनिटी आने वाले समय में आपको जो है आएगा। तो अब हमको कैसे पता चले कि न्यू क्लस्टर किधर है और अपॉर्चुनिटी क्या है, उसके लिए हमें हमारे संपर्क में रहिए, जो ही नया क्लस्टर कोई प्रपोजल होगा महाराष्ट्र में पूरे कहीं पर भी तो हम वो बताएंगे, या फिर आप भी ध्यान रखिए ऑलरेडी बहुत से क्लस्टर चल रहे हैं उसको गवर्नमेंट करती है। तो क्लस्टर के विषय में थोड़ा आगे डिटेल में मैं जाऊंगा। एक्सपोर्ट इम्पोर्ट के विषय मैंने पहले ही आपको बताया, एक बुक छपने वाली है, इसको देख करके हम उस पर इंटरप्राइज बना सकते हैं और उसको सोल्यूशन दे सकते हैं। एग्रोकेमिकल्स पे काम होगा ताकि हम जो है एक ऑर्गेनिक फार्मिंग वो सब चीजों पे काम कर सकें, और ऐसे फूड
के बिजनेस कर सके, जो कि जो है हमारे हेल्थ के लिए अच्छे हों, ये सब पर काम होगा और यही रूरल इंडिया को अर्बन एरिया से कनेक्ट करने का एक जरिया होगा। तो ये काम करने वाली जो कंपनियां होंगी, वहाँ की जो प्रोडक्ट हैं, सर्विसेज हैं, वो भी एक एमएसएमई ही इंटरप्राइज होगा, क्योंकि जो है हमारे स्टूडेंट्स अच्छे अच्छे सॉफ्टवेयर बना सकते हैं, एक अच्छा कॉस्ट इफेक्टिव एनर्जी एफिशिएंट सॉल्यूशन दे सकते हैं जो कि इनोवेटिव होगा। वैसी चीजों को अगर स्टूडेंट करते हैं तो वो एक इनोवेशन कहलाएगा और उस पर अभी आगे हम बात करेंगे। दोस्तों, हमने सेमीकंडक्टर रिवॉल्यूशन जरूर मिस कर दिया है। इसके तहत हम इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट और सब चीजें चाइना, ताइवान या दूसरे देशों से बनाते हैं, मंगाते हैं, लेकिन अब हमें जगना होगा ताकि हम इंडस्ट्री और दुनिया के साथ चल सकें। आने वाले समय में ये सब चीज आप देखेंगे कि जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन और जो हमारे हाईवेज हैं उससे किनारे कैसे हम काम कर सकेंगे। जरूर वहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल का जमाना आने वाला है, हमारे पास इस पे बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी होंगी। वैसे हम बाइसाइकिल, मुझे पता है कि जो आपका कॉलेज है वहाँ पे स्टूडेंट्स ने काफी इस पे काम किया है, उन्होंने बाइसाइकिल्स बनाई हुई हैं, तो और उस पे काम करना होगा और हम प्रैक्टिकली इस पर इंटरप्राइज लाने होंगे ताकि एक इको फ्रेंडली इन्वायरमेंट सिटी के अंदर भी हो और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बाइसाइकिल्स का इस्तेमाल हो, और चाहे हाईवे के किनारे इलेक्ट्रिक जो है फोर व्हीलर्स हों, उनको जो सर्विस प्रोवाइडर होंगे, चार्जिंग स्टेशन बनाने वाले होंगे या वहाँ पर जो रिपेयर एंड मेंटेनेंस का काम करने वाले होंगे, वो सभी इंटरप्राइज हमारे एमएसएमई सेक्टर के ही होंगे। और जब अभी एमएसएमई की डेफिनेशन बदल गई है, उसमें भी आप देखेंगे कि एक वाइड रेंज ऑफ एंटरप्रेन्योर्स को कवर करेगी। इसी तरह से दोस्तों, सोलर एनर्जी एंड रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड जो चीजें हैं, ये चीज बहुत इस पे काम होगा, और सोलर एनर्जी से रिलेटेड जो प्रोडक्ट आपको बिजनेस करना है आने वाले समय में, अब यहाँ पे इस पे ज्यादा डिटेल में नहीं जा सकते, लेकिन मैंने अपने खुद जो है आप हमारे ऑफिस में आके हमसे बात कर सकते हैं ताकि हम इस विषय में आपको गाइड कर सके कि कैसे आप इस एरिया में बिजनेस कर सकते हैं। इसी तरह से हम जो है कोविड-19 से रिलेटेड जो प्रोडक्ट लिस्ट है, कुछ को आपने सुना होगा, कुछ को नहीं सुना होगा, वो भी अवेलेबल है। आप उसे देख करके उससे रिलेटेड कोई बिजनेस के विषय में सोच सकते हैं या एक उसका आप जो है सर्विस सेंटराइज बन सकते हैं। रूरल और अर्बन एरिया के विषय में मैं भी आपको बहुत अच्छे से डिटेल में बताया। इसी तरह से इमर्जिंग बिजनेस अराउंड हाईवे एंड ग्रीन कॉरिडोर्स जो खुलने वाले हैं, उस पर जो बात चल रही है, वो लो कास्ट जो और का एरिया होगा, हो सकता है बहुत से सिटी के बिजनेस उस एरिया में शिफ्ट हों और वहीं से हम चीजों को जो है पूरे देश में और पूरे दुनिया में अपने प्रोडक्ट को फैला सकें। तो इसके बाद हम ये देखेंगे कि हमारे बहुत से सॉफ्ट इंटरवेंशन की जरूरत पड़ेगी, चाहे वो बिजनेस इथिक्स की जरूरत हो, चाहे उसका नॉलेज हो, चाहे एनर्जी रिक्वायरमेंट एंड उसकी जरूरत हो, या हमें इन्वायरमेंट फ्रेंडली कैसे रहना है, जो आपका बिजनेस है वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली कैसा हो, उसका नॉलेज के लिए भी आपको नॉलेज होना जरूरी है ताकि आप उसके हिसाब से कर सकें और कोई बिजनेस आप करें तो आप उसकी प्रॉब्लम में ना आए। तो आपको ऐसी चीज तो आप नहीं करने जा रहे हैं जिसमें आपको जो हजारडस चीजें हैं, जिसको मैं आपको बोलते हैं लेड और क्रोमियम 6 EVB या जो है ये सब चीजें उसमें हैं, उसी जो है हजारडस चीजें में आती है, जिसका आप स्टूडेंट होने के नाते आपको समझना चाहिए कि कौन सी चीजें आती हैं। आप देखना चाहें तो इसको जो है वेबसाइट में अवेलेबल दे सकते हैं। तो माइग्रेबर जो है, जो लेबर है, उसका डाटा बेस कैसे बने, कोई स्टूडेंट एक ऐसी कंपनी डाटा माइनिंग में काम कर सकता है, डाटा बेस सर्विस इंटरप्राइज बना सकता है जो फ्यूचर में हमारे गवर्नमेंट के लिए काम आए या किसी स्टेट के लिए काम आए। ये जो लेबर्स हैं माइग्रेट हो रहे हैं वो एक प्लेस से दूसरी प्लेस में, उनमें क्या स्किल थी, किस पे क्या स्किल थी और कितने माइग्रेट हो गए, क्योंकि जो भी सरकार स्टेप्स उठाती है ऐसे ही सिचुएशन में वो सब नाकाफी हो जाते हैं, क्योंकि हमारे पास कोई डाटा बेस ही नहीं है कि कौन कितना लेबर कितना किधर है। तो ये सब चीजें इंटरप्राइज की रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर हमारे पास हो तो हम बहुत सी चीजों को जो है हमारे काम को जहाँ पे लेबर है वहीं पे शिफ्ट करके करवा करके और उनको ओरिएंट कर सकते हैं, बहुत सी ऐसी चीजें हैं। इसी तरह से दोस्तों, आगे वाले समय में बहुत से हाईवेज हैं, नियर जो विलेजेज हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग का जो सेक्टर है उस पर भी आपको जो है ट्रेनिंग लेकर के और आप इंजीनियरिंग का अप्लीकेशन कर सकते हैं। आप सोचें कि मैं इंजीनियर हूँ, इलेक्ट्रिकल हूँ, कंप्यूटर हूँ, मैं क्यों ऑर्गेनिक फार्मिंग करूँ, तो सोचना पड़ेगा दोस्तों कि लाइफ के लिए जरूरत क्या है। अभी पीछे के स्लाइड में मैंने एक वहां पे नीचे चार्ट दिखाया था कि जो लाइफ स्पैन, लाइफ एक्सपेक्टेंसी है हमारे देश की, ये यहाँ पे देखिए लाइफ एक्सपेक्टेंसी के लिए क्या जरूरी है हमको, ये तो देखिए आप। हमारे जो छोटे एमएसएमई के एंटरप्रेन्योर्स हैं, आप हर एज ग्रुप और हर तरह की सर्विस एमएसएमई के एंटरप्रेन्योर करते हैं, चाहे छोटे बच्चे से रिलेटेड प्रोडक्ट हों, चाहे ओल्ड एज से रिलेटेड प्रोडक्ट हों, चाहे उनसे लेते जो है सर्विसेस हों। आपको सोचना होगा कि आप ऑलरेडी एग्जिस्टिंग किसी टेक्नोलॉजी
एग्जिस्टिंग किसी बिजनेस आइडिया को कैसे इनोवेटिव और एनर्जी एफिशिएंट एंड लो कॉस्ट बना सकते हैं, तभी वो इनोवेटिव होगा। और ये जरूरी नहीं कि हर बिजनेस आपके लिए ये जो है स्टार्टअप ही होगा और इनोवेटिव ही होगा और नया ही होगा, उसके लिए मैं आगे की स्लाइड में डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों जो है हमें अपने ये दिमाग में रखना होगा कि जो ऑर्गेनिक जो हमारी हमारा जो वाटर लेवल जो है गांव में या दूर की दार के एरिया में नीचे चला जा रहा है, उसके लिए हमें क्या इनोवेटिव जो है ड्रिप इरिगेशन सब चीजों को अपनाना पड़ेगा। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जो चीज आई हुई है सरकार ने अनाउंस किया है, उसको जरा पढ़िए कि कैसे वो एक एंटरप्राइज के लिए हो सकता है, आपका इंजीनियरिंग आपका स्किल उसमें भी यूज हो सकता है। हाइड्रो फार्मिंग समझना होगा ताकि हमारे हाई राइट बिल्डिंग जो कॉन्सेप्ट है उससे रिलेटेड जो एक्सपेरिमेंटेशन हो रहे हैं वहाँ पे हम ये चीज कर सकें और अफोर्डेबल सीजनेबल चीजें हम घर पर ही ग्रो कर सकें, उस पर ही एक छोटा एंटरप्राइज बनाया जा सके। आपके दिमाग में रहना चाहिए कि हमें आत्मनिर्भर भारत अभियान बनाने के लिए ये सब करना पड़ेगा और हमें ये सोचना हमारे अंदर की जो झिझक है कि मैं इंजीनियर हूँ मैं क्यों करूँ, वो निकालना पड़ेगा। अभी हम क्योंकि इस ब्यूटीफुल जो लाइफ मिली है इसको अच्छा सा गुजारने के लिए हमें कुछ ना कुछ तो काम करना पड़ेगा। हम कब तक अपने पेरेंट्स पे जो है डिपेंड रहेंगे, और इस ब्यूटीफुल लाइफ को इस्तेमाल करने के लिए आपको जो है कुछ जो है नौकरी करनी पड़ सकती है, आप हायर एजुकेशन के लिए जाएंगे तो पता चलता है कि आप जो है अपनी जिंदगी के जो 60 साल के जो 35 साल इसी चीज में गुजारते हैं कि आपको करियर क्या होगा। तो देखिए ये सब चीज पे विचार कीजिए, स्मार्ट इंटरप्राइज कनेक्टिंग विलेज टू सिटी पे काम कर सकते हैं आप ग्रुप आप स्टूडेंट मिल सकते हैं और कर सकते हैं इस पे, ये जो है कई लोग मिल करके कर सकते हैं। जब आप उद्योग आधार के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को समझेंगे कि हमें समी का जो रजिस्ट्रेशन है तो आप देखेंगे उसमें कितने तरह के टाइप ऑफ एंटरप्राइज हैं, सिर्फ एक प्रोप्राइटरी ही नहीं होता, LLP ही नहीं होता, अब एक अनडिवाइडेड फैमिली ही तरह का कंपनी हो सकता है, एक सहकारी समिति हो सकता है। आपको बहुत इच्छा है तो जो है इंडियन कंपनी एक्ट 2013 पढ़िए तो समझ में आएगा आपको कितने तरह का इंटरप्राइज कैसे क्या होता है। ठीक है, तो लॉजिस्टिक पार्क नए खुलेंगे, कोल्ड स्टोरेज होगा इसके लिए नाबार्ड ये सब बैंक फाइनेंस करते हैं। वेस्ट रिडक्शन पे स्टूडेंट्स को सोचना चाहिए कि हाउ वी कैन मिनिमाइज द वेस्ट एंड हाउ वी कैन जो है इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी एंड हाउ कैन इन दिस वे वी कैन इंक्रीज द प्राइस ऑफ द जो वी कैन रिड्यूस द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट, बिकॉज वेस्ट मिनिमाइजेशन चाहे वो म्यूनिसिपल वेस्ट हो, चाहे वो एग्रीकल्चर वेस्ट हो, चाहे आपके जो है हमारा फूड का एक्सेस यूज के बाद जो वेस्ट करते हैं वो हो, अगर ये वेस्ट ऐसे ही चलता रहेगा तो हमारा जो है एनर्जी जो सोर्स है इनके अंदर छिपा हुआ उसको हम ऐसे ही चला देंगे और ऐसे ही उसको फेंक देंगे, जो एक इन्वायरमेंट के लिए डेफिनेटली एक प्रॉब्लम आने वाले समय में हो जाता है। तो दोस्तों इन सब चीजों पे सोचिए आप जरा, कैसे हम इसको लिए एक अच्छा इनोवेटिव आइडिया ला सकते हैं सो दैट वी कैन बिकम एन एंटरप्रेन्योर इन द वेस्ट मिनिमाइजेशन एंड वेस्ट मैनेजमेंट इन डिफरेंट सेक्टर में है, वो फूड में है, एग्रीकल्चर वेस्ट से कैसे हम एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। हमारे मिनिस्टर साहब भी डिफरेंट वीडियो और डिफरेंट एसोसिएशन के कॉन्फ्रेंस में वो व्हाट्सएप में ऑलरेडी डिफरेंट फेसबुक में अवेलेबल, आप देखिए कैसे वो बात करते हैं कि हमें कैसे जो वेस्ट है उससे कैसे हमको आने वाले समय में गाड़ियां चलाना है, नागपुर के एरिया में उसका वो प्रयास भी कर रहे हैं। इस चीजों में सब चीजें मैं बोल रहा हूँ इनपे ऑलरेडी काम हो रहा है और हमारे स्टूडेंट सब सोच सकते हैं आउट ऑफ द वे ये सोचने के लिए कि वो कहीं पर, अगर मान लीजिए इसका थ्योरेटिकल नॉलेज भी रहता है तो भी आप जिस कंपनी में काम करने जाएंगे उसको आप एक अलग ही दिखेंगे आप अपने एम्प्लॉय जो आपका एम्प्लॉयर है, क्योंकि आप जब भी बात करेंगे तो आप वो रिफ्लेक्ट होगा कि आपको ये नॉलेज है इस विषय में और कैसे आप उसको इंटरप्राइज को उस तरह से कर सकेंगे। दोस्तों आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स के विषय में COVID-19 के जो जागरूकता आएगी इसमें जो अनाउंसमेंट पैकेज का हुआ है आप जो सब लोगों ने पढ़ा होगा, इसी तरह से जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला है उन्होंने बोला है कि लोकल जो प्रोडक्ट्स है उसको हमको बढ़ावा देना होगा और उसको के लिए वोकल होना होगा, चार लोगों को बोलना होगा, ये हमारी जिम्मेदारी है। दोस्तों अगर हम खादी का कोई शर्ट पहनते हैं 200-250 में आता है तो जरा आप सोचिए कि कैसे हम जो है किस कितने लोगों को मदद करते हैं, चाहे वो किसान हो जिसने उस काटन को ग्रो किया हो, चाहे वो बुनकर या वो लेडी जिसने सोलर चरखा या किसी और माध्यम से उसका धागा बनाया हो, या फिर उसने जिसने उसको धागे से आगे कपड़ा बनाया हो, या फिर उस इंटरप्रेन्योर को जिसने उस कपड़े से आगे शर्ट बनाई है जो आप खरीद रहे हैं। तो एक इस तरह से आप जब एक चीज खादी का कपड़ा खरीदते हैं तो आप एक साथ कितने लोगों को मदद करते हैं, तो हमें सोचना चाहिए कि हम
जो है फैशन की दुनिया में कैसे हमारे देश के प्रति कर्तव्य जो है, और डीपीएच सिर्फ खादी का नहीं है, आने वाले समय में डिफरेंट एरिया में ऐसे प्रोडक्ट्स होंगे जिस पर विषय में आप सोचना चाहिए। और हम सरकार जो है कोई ऐसा डिसीजन नहीं ले सकती कि आप इस देश के प्रोडक्ट को नहीं ले। ये जनता जब तक जागरूक नहीं होगी तब तक इसमें कुछ सहयोग नहीं मिल सकता, और लोकल एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा तभी मिलेगा जब जनता उसको यूज करेगी, तभी तो एंटरप्राइज रहेंगे। और आप जो डिफरेंट स्कीम के माध्यम से लोगों को सरकार पैसा देती है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर, आगे मैं स्कीमें बताऊंगा, तो वो एंटरप्राइज चलेंगे तभी तो एनपीए नहीं होंगे दोस्तों। इसलिए आपको समझना चाहिए, और इस चीज पे बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज है, जो बहुत छोटा शब्द दिख रहा है लेकिन ये वो छोटा शब्द से जो है बहुत ही बड़ी चीज है। तो आपको अपनी ईटिंग हैबिट्स पे सोचना होगा कि कैसे हम लेस एनर्जी कंज्यूम करके, कैलोरी करके, इन दिनों में जब हम घरों में बैठे हैं तो कैसे हम एक रीजनल रिसोर्स को वेस्ट करते हैं, इन सब पे आप सोचना चाहिए। और एक कंसल्टेंसी कंपनी भी ऐसा हो सकता है जो एमएसएमई का ही इंटरप्राइज होगा, एनर्जी नीड्स की जो चीजों को बताएगा, उसमें कई लोग टीम में आके काम कर सकते हैं, डॉक्टर, इंजीनियर और सॉफ्टवेयर बना सकते हैं, जिससे एक इंटरप्राइज का एक रूप लेकर के वो एक आम आदमी जिनके पास पैसा बहुत है, खाने का कोई लिमिटेशन नहीं है, जो एनर्जी कंजर्वे कर लेते हैं इन द फॉर्म ऑफ कैलोरी को, इन द फॉर्म ऑफ फैट, फिर उसको रिड्यूस करने में वो टाइम लगाते हैं, उससे रिलेटेड जो कंपनीज है, चाहे वो जिम हो, चाहे ऐसे सर्विस प्रोवाइडर हैं जो हेल्दी बनाते हैं, वो भी एमएसएमई के ही उद्यमी हैं। तो मेरे कहने का मतलब, हैप्पी हेल्दी सर्विस टू ऑल ग्रेज से रिलेटेड हमारे स्टूडेंट सोच सकते हैं कि एक बच्चे हैं, बच्चे से हम मिडिल एज हैं, मिडिल एज से हम ओल्ड एज हैं, तो हर एज की अपनी समस्याएं हैं, और हर समस्याओं को सॉल्व करने के लिए छोटे छोटे इंटरप्राइज हैं, वो चाहे आधुनिक हो चाहे पुराने हों, हम डिजिटल एज में चल रहे हैं, उस तरह के सोल्यूशन हम ला करके हम दे सकते हैं, ताकि हम हर एज के ग्रुप को से रिलेटेड जो छोटे छोटे इंटरप्राइज हैं, चाहे वो एक एरिया में हो, चाहे वो लाखों लोगों को इन्वॉल्व करता हो इंटरप्राइज हो, अगर वो इन सबकी मदद करते हैं तो आने वाले समय में आपके लिए खुद एक इंटरप्राइज हो सकते हैं, समझ रहे हैं आप। तो इस तरह से हमें सर्विस टू एनवायरमेंट, सर्विस टू इकोसिस्टम और ये सब चीजें देखनी होगी दोस्तों, एनिमल फ्रेंडली बनना होगा, क्योंकि अभी सरकार ने इस पे भी दिखाया है, बहुत सी चीजों पे अनाउंसमेंट किया है, आने वाली नेक्स्ट स्लाइड में हम देखेंगे। तो दोस्तों ये सब चीजें तो चलती रहेंगी, हमें ये देखना होगा। इस पूरी स्लाइड में मैं ये बताने की कोशिश करूंगा कि जो आप होता है पूरे देश में, उनके माध्यम से रन होती है, और मैक्सिमम 25 लाख तक के प्रोजेक्ट सपोर्ट और बिजनेस आइडिया वाइबल जो हो उस पे बैंक फाइनेंस करते हैं दोस्तों। इसमें स्कीम में डिफरेंट तरह की चीजें जो है और इस पे बहुत लोगों को मिला हुआ है, मुंबई में भी आ है तो आप उनको मिला सकते हैं। तो उनके द्वारा जो बनाई हुई चीज है या उनके द्वारा दिए हुए सर्विसेस हैं, जब आप जो है लोकल होकर के वोकल नहीं होंगे तो कैसे वो इंटरप्राइज चलेंगे, और जो पब्लिक का पैसा बैंकों ने उनको दिया है तो वो एनपीए हो जाएगा अगर चलेगा नहीं तो। ये चीजों को आपको विचार करना होगा। हमको मुद्रा स्कीम है अभी जो फाइनेंशियल पैकेज है, उसमें भी आपने देखा होगा कि सरकार जो इस परिस्थिति में जो नहीं कर पा रहे हैं पे, तो उसके लिए सरकार ने अलग से पैकेज दिया है मुद्रा स्कीम को। तो पैकेज क्यों दिया है, इसका मतलब सरकार के पास डाटा है कि जिन लोगों को पैसा दिया था किसी तरह से उनका कुछ प्रॉब्लम आया है। दोस्तों एमएसएमई का कोई भी एंटरप्रेन्योर हमेशा, क्योंकि वो उसका बिजनेस जो करता है वो उसका लाइवलीहुड बिजनेस होता है, उसके साथ एक दो चार पांच इम्प्लॉई होते हैं, उसकी कभी ये नियत नहीं होती कि बिजनेस ना करे, कुछ विषम परिस्थितियां होंगी तभी वो नहीं करना चाहेगा। तो इसीलिए आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि एमएसएमई के उद्यमी को सपोर्ट करने के लिए सरकार क्या क्या चेंजेस पहले भी किया है, और सपोर्ट करने के लिए जो इंडियन बैंक करप्सी कोड है, जो उसके रिलेटेड एनसीएलटी जो है कोर्ट है, और या उनमें जो प्रोविजंस और आर्डर आए हुए हैं उनको फेवर करते हैं एमएसएमई सेक्टर के लोगों को। कहने का मतलब अगर आप बिजनेस करते हैं तो डरिए मत, क्योंकि आपके लिए सपोर्ट सिस्टम ऑलरेडी अवेलेबल है। दोस्तों स्टैंडअप इंडिया स्कीम, स्टैंडअप मित्र पोर्टल पे आप जाइए, लॉग इन करिए, और वहाँ पे स्टैंड हैंड होल्डिंग सपोर्ट के लिए आप एमएसएमई या हमको सिलेक्ट करेंगे, या किसी जो वहाँ पे जो लिस्टेड ऑर्गेनाइजेशन है उनको जिस काम के लिए सिलेक्ट करेंगे
वो जो है आपको हेल्प करेंगे। स्टैंड अप इंडिया स्कीम आपको पता होना चाहिए, 10 लाख से 1 करोड़ कर के बिजनेस के लिए सपोर्ट के लिए है ये। और यह स्कीम करने से पहले आप प्रोजेक्ट रिपोर्ट बना लीजिए, प्रोजेक्ट रिपोर्ट में 5 साल का प्रोजेक्शन भी कैलकुलेट कर लीजिए क्योंकि वो ऑनलाइन भरना होगा। और जहाँ पे आप ये करना चाहते हैं वहाँ करके नियरेस्ट बैंक जो नेशनलाइज बैंक वहाँ पे लिस्ट में आएंगे उनको ही सिलेक्ट करिए और वहाँ ही जाइए आप। और इसमें कोई हताश होने की जरूरत नहीं है, कभी भी आप बैंक में जाइए, थोड़ा 2-3 बजे के 2 बजे के बाद जाइए। सुबह सुबह उनको दूसरे के बहुत से काम होते हैं तो आप लौटा देते हैं कई बार, फिर आप एमएसएमई के ऑफिस में आते हैं कि सर आपने इतना सब बताया लेकिन बैंक लोन नहीं दे रहा है। तो आपको ये समझना होगा कि बैंक का जो लोन है, बैंक का जो पैसा फाइनेंस करती है वो भी आम जनता का ही पैसा है। तो आपको इतना काबिल बनना होगा कि आप प्रोजेक्ट रिपोर्ट ऐसा दिखाएं ताकि बैंक के ऑफिशियल्स को समझ में आए कि आप करना क्या चाहते हैं। बस आप वैसे ही चले जाते हैं तो फिर आपको फिर वो भी वैसे ही कैजुअल लेते हैं और प्रॉपर नहीं लेते हैं दोस्तों। स्टेट गवर्नमेंट जो महाराष्ट्र है वहाँ पर भी उनकी भी स्कीम है, सीट बनी स्कीम है, और दूसरा CMAGP स्कीम है, चीफ मिनिस्टर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है। तो यहाँ महाराष्ट्र में ये दोनों स्कीम्स हैं, दूसरे स्टेट में क्या स्कीम है मुझे पता नहीं है, पर मैं महाराष्ट्र में हूँ इसलिए दो स्कीम का आपको बताता हूँ। ये भी स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से एक आपके लिए सपोर्ट है एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए, तो आप इसको भी आप देखिए, उनकी वेबसाइट में अवेलेबल है। तो इसी तरह से दोस्तों मैंने जो वहाँ पे बताया MSME.gov.in पर हमारे अदर मिनिस्ट्रीज की स्कीम ऑलरेडी लिस्टेड हैं, वो भी आप देखिए। सबसे काम की चीज़ ये देखिए दोस्तों, हमारे देश के जो साइंटिस्ट हैं भाई, अब ARC की वेबसाइट आप देखिए, दोनों उन्होंने कुछ खोजा है पेटेंटेबल टेक्नोलॉजी जिससे बिजनेस किया जा सकता है, या वो जो R&D उन्होंने किया है जिससे कुछ समाज का हित हो सकता है, उसमें आप एक एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। और आपके नियरेस्ट CSIR की कोई लैब है महाराष्ट्र में, जैसे NCL पुणे में है, नेशनल केमिकल लेबोरेटरी है, देखिए आप वहाँ पे उनकी वेबसाइट देखिए। अदरवाइज हमारी वेबसाइट DCMSME.gov.in में ये इस चीज का जिक्र है और ये लिंक भी दिया हुआ है, वो अभी मैं दिखाऊंगा आपको। तो इसके हमारा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग सरकार ने पहले ही 2016 में शायद किया था, देखिए, जिससे हम CSIR के लेबोरेटरीज में कोई भी रिसर्च हुई है अगर वो एंटरप्रेन्योरशिप अगर उसमें कोई उद्यम हो सकता है तो वो आपको मिल सकती है, तो उसमें आपको कोई रिसर्च करके और टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से दोस्तों बहुत सा कन्फ्यूजन रहता है कि हम जो स्टार्टअप जो भी आप बिजनेस करिए वो आपके लिए स्टार्टअप होगा, लेकिन सरकार के लिए टैक्सेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कोई भी बिजनेस स्टार्टअप नहीं हो सकता। कॉपीराइट या पेटेंट ले लिया है वो सब चीजें स्टार्टअप में आती हैं, अदरवाइज आप कुछ भी बिजनेस करिए वो आपके लिए स्टार्टअप है। और सरकार के लिए स्टार्टअप होने के लिए स्टार्टअप इंडिया का जो रिकॉग्निशन मिलने के लिए ये जरूरी है कि आप DIPPM में अप्लाई करें, वहाँ उनकी वेबसाइट में देखें और बहुत सी चीजों को देखें दोस्तों। इसी के साथ आप जब वो देखें तो आप मेक इन इंडिया का वेबसाइट भी देखिए, ताकि आपको समझ में आए कि कैसे वो चीजें अपने प्रोडक्ट में आप लगा सकते हैं, कैसे वो चीजें मिलती हैं, तो दैट आपका जो प्रोडक्ट हो वो मेक इन इंडिया हो और लोग समझें ये मेक इन इंडिया ही है। तो वेबसाइट जो इसके लिए आप देखिए जो है कनेक्ट सिडबी वेबसाइट देखिए, यहाँ पे COVID-19 से रिलेटेड अभी लास्ट में मैं दिखाऊंगा डिफरेंट प्रोविजन उन्होंने किए हैं। इस कठिन परिस्थिति में भी उन्होंने 3-4 स्कीम लाया है ताकि MSME के उद्यमियों को फंड किया जा सके। नाबार्ड की वेबसाइट को भी देखिए, अगर रूरल इंडिया से रिलेटेड कुछ आपकी इच्छा है करने की तो आपकी नाबार्ड की वेबसाइट बहुत काम आएगी। तो स्टार्टिंग स्कीम से ये सारी जो मैंने थोड़ा शॉर्ट में आपको बताया है ये आपके काम आ सकती हैं दोस्तों। ये सारा चीज है जो आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए अनाउंस किया है, आपने डिफरेंट माध्यम से इसको देखा होगा। मैं इसमें सिर्फ इंडिकेटिव ही आपको बताऊंगा कि डिफिनीशन ऑफ MSME भी चेंज हुआ है। इसके लिए गवर्नमेंट ने जो ग्लोबल टेंडर्स के लिए 200 करोड़ का एक लिमिट रख दिया है कि उसके ऊपर ही करना होगा, उसमें जो MSME के उद्यमी हैं उनको भी बहुत फायदा होगा। उनके जो इंटरप्राइज हैं या एक बड़ा इंटरप्राइज जिनको काम मिलेगा वो छोटे इंटरप्राइज से काम करवाता है, वो सारी चीजें आप देखेंगे कि आने वाले टाइम में आपको जो है सामने दिखाई देंगी। इस तरह से 3 लाख करोड़ का जो इमरजेंसी वर्किंग कैपिटल फंड था वो शायद आज के अखबारों में वो आया हुआ है, मुझे कुछ लोगों ने बताया। देखिए कितना एक्ट फास्ट तरीके से सरकार कर रही है। स्ट्रेस्ड जो MSME हैं जिनकी नियत वाकई में बिजनेस करने की थी और उनका इरादा नहीं था कि बिजनेस ना करें, ऐसी चीजों को के लिए भी देखिए स्ट्रेस्ड MSME के लिए भी फंड सरकार ने रखा है। इसी तरह से 50,000 करोड़ इन्फ्यूजन करेंगे MSME फंड ऑफ फंड जो के लिए, ये सारे जो है गवर्नमेंट ने जो है इनिशिएटिव लिए हैं। ये देखिए बी कीपिंग इनिशिएटिव,
अब आप सोचेंगे मैं एक इंजीनियरिंग स्टूडेंट हूँ, मैं बी कीपिंग क्यों करूँ। बी कीपिंग एक सर्विस है जो कि दूर से रिमोट से की जा सकती है और आने वाले समय जीपीएस से इसको मॉनिटर भी करेंगे लोग, तो वो एक है हनी प्रोडक्शन आप करें और उसको फिर एक ग्लोबल लेवल में एक ब्रांडिंग करके लेके आए और हनी से रिलेटेड बिस्कुट या दूध प्रिंट बेकरी चीजें जो बनती हैं उसमें एक इनोवेशन ला करके एक फूड का बिजनेस आप जरूर कर सकते हैं। तो इसमें जो फंडिंग पंप हुआ है वो इस तरह से एमएसएमई के लोगों को हेल्प करेगा और एमएसएमई में बहुत से बिजनेस आते हैं, बहुत से नहीं आते हैं, उसकी भी मैं आगे स्लाइड रखा हूं ताकि आपको आज क्लियर हो जाए। प्रमोशन ऑफ हर्बल कल्टिवेशन पे सरकार का ध्यान है, हम इस पर जाएंगे क्योंकि यही हमारी देश की पहचान थी कभी, इसके लिए भी सरकार ने जो है आज बहुत से प्रोविजन रखे हैं दोस्तों। सेटिंग अप ऑफ एनिमल हस्बेंड्री इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड जिसके लिए किया है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा तो एमएसएमई के उद्यमी ही उसको करेंगे, छोटे छोटे एंटरप्राइज ही उसको करेंगे, अल्टीमेटली एमएसएमई के उद्यमी को ही फायदा होने वाला है उससे और उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, तो जो लोकल लेबर यहाँ से उधर से उधर हो रहा है उनको भी काम मिलेगा और वो काम करके हमारे जो है चीजों भी करेंगे। तो टोमेटो ओनियन और ये जो है पोटैटो की ये के लिए गवर्नमेंट उस पर जो करने वाली है आप उसको पूरा डिटेल में पढ़ेंगे तो जो है अच्छा रहेगा, मैं आगे उसको दिया हूँ दोस्तों। मैं इसके पहले ये आपको बताना चाहता हूँ कि आप कोई भी बिजनेस एमएसएमई में रजिस्टर करेंगे, आप सोचेंगे कि मेरा ये बिजनेस एमएसएमई आता है कि नहीं आता है, तो आप उसके लिए उद्योग आधार डॉट जो भी डॉट इन जो वेबसाइट है उस पर जाइए और एक एनएसी उसके फुटर पेज पे एक एनआईसी कोड की बुक जो है अपलोडेड है, उस बुक में आप सर्च मारिए, आप रिसर्च कीजिए एज ए स्टूडेंट कि आपको कौन सा बिजनेस करना है, तो पूरे किताब को आप कंट्रोल या करके फाइंड करिए जो आपको आइडिया आता है, उसमें देखेंगे सारे बहुत से बिजनेस के कोड होते हैं, वो कोड जब आप सर्च कर लेंगे तभी उद्योग आधार में जाकर के बिजनेस को रजिस्टर कर सकते हैं। मेरे कहने का मतलब मैं ये यहाँ पे ये दिखाना चाहता हूँ कि ये जो बिजनेस यहाँ पे लिस्टेड है एनआईसी कोड में 0203 जिसको फॉरेस्ट्री एंड लॉगिंग फिशिंग एंड एक्वाकल्चर, 45 में होलसेल रिटेल ट्रेड रिपेयर मोटर व्हीकल एंड मोटर, ये सब जो चीजें हैं जो है होलसेल ट्रेड ये सारा एमएसएमई में नहीं आता है दोस्तों। ये बिजनेस एमएसएमई के उद्योग आधार में जब आप रजिस्टर करेंगे तो नहीं कर पाएंगे, तो ये वाला चीज मत सिलेक्ट करिए, फिर आप हमको पूछेंगे सर हमारा तो उद्योग आधार ही नहीं रजिस्टर हो रहा है, तो ईमेल करेंगे। तो जब कोई चीज आज की डेट में जब आगे सरकार इसको इंक्लूड कर देगी तो उद्योग आधार में भी ये दिखने लगेगा, आप कर पाएंगे। फिलहाल आज की डेट में तो इसमें स्पेशल इसके लिए ऑर्डर आया कि ये जो है एक्टिविटीज एमएसएमई में नहीं है। इसी तरह से मैं अगली दिखाता हूँ एनआईसी कोड 01 से संबंधित है दोस्तों, इसमें क्या होता है 01 क्रॉप एनिमल प्रोडक्शन हंटिंग एंड रिलेटेड एक्टिविटी। तो कोई बोलेंगे किसान जो चीज प्रोड्यूस करता है उसका जो है प्रोडक्ट एमएसएमई में नहीं आता, एग्रीकल्चर ग्रोइंग नहीं आता, लेकिन उसकी सपोर्ट एक्टिविटी उसको वैल्यू एडिशन करके कुछ आप बनाएं वो सब एंटरप्राइज जो है एमएसएमई में आते हैं। अभी उसमें से देखिए ये सारा टेबल टू में प्रोडक्शन आप एक ऑपरेशन आप पोल्ट्री एंड हैचरी बी कीपिंग प्रोडक्शन आप हनी एंड बी वैक्स रेजिंग आप सिल्क वार्म प्रोडक्शन आप सिल्क वार्म कोकून ऑपरेशन आप एग्रीकल्चर इरिगेशन इक्विपमेंट सपोर्ट एक्टिविटी फॉर एनिमल प्रोडक्शन प्रिपरेशन आप क्रॉप प्रिपरी मार्केट क्लीनिंग क्रीमिंग ये गार्डनिंग से रिलेटेड चीजें हैं, कॉटन गिनिंग एंड क्लीनिंग एंड बेलिंग ये सब एमएसएमई सेक्टर में आता है। प्रिपरेशन आप टोबैको लीव अदर पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटी, अब अदर पोस्ट एक्टिविटी क्या है, आपने मान लीजिए व्हीट का एक क्रॉप लगाया उसके बाद उसकी जो प्रोसेसिंग है उसकी कटाई है उससे रिलेटेड जो चीजें हैं वो सब बिजनेस एमएसएमई में आता है। तो इसका मतलब ये है कि अदर जो है पोस्ट हार्वेस्ट एक्टिविटी में कोई भी जो इस तरह की हार्वेस्टिंग के बाद की जो एक्टिविटी है वो एमएसएमई सेक्टर में आती है। तो कहने का मतलब एनआईसी कोड 01 जो आप उद्योग आधार रजिस्टर करते समय देखेंगे तो ये बिजनेस आप पाएंगे उस कोड में, सारे नहीं सिर्फ यही कोड वाले बिजनेस एमएसएमई में आप अवेलेबल हैं और आप उन्हीं पे बिजनेस कर सकते हैं। इसके बाद मैं चलता हूँ नेक्स्ट एमएसएमई की जो डिफिनीशन है दोस्तों, ये जो डिफिनीशन है आपने किसी न किसी माध्यम से जरूर देखा होगा कहीं पर, तो इसमें सिंपल चीज है, पुरानी डिफिनीशन ये है और नई डिफिनीशन इसमें नीचे है। इसमें मैक्सिमम माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइज जो हमारे हैं अब दो तरह का जो है हो गया है। मैक्सिमम अगर माइक्रो में 5 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है, जब आप बिजनेस करेंगे चालू तब टर्नओवर थोड़ी आ जाएगा, तब बिजनेस चालू करेंगे तो आपको यही पता होगा ना कितना इन्वेस्ट किया। स्मॉल में करेंगे 10 करोड़ और जो है अगर 20 करोड़ तक जाता है तो मीडियम में आएगा, ऑटोमेटिकली उद्योग आधार में यह ले लेगा। लेकिन आप जब बिजनेस करने लगेंगे और सक्सेसफुल हो जाएंगे और आपका टर्नओवर क्रॉस कर जाएगा मान लीजिए
पांच करोड़ से क्रॉस हो गए तो आप स्मॉल में चले जाएंगे, और 50 से क्रॉस हो जाएगा तो मीडियम में चले जाएंगे, और अगर 100 करोड़ से ज्यादा क्रॉस हो जाएगा तो आप एमएसएमई ही नहीं रहेंगे, इस तरह से होगा। तो ये दो तरह जो डिफिनेशन है ये नया आया हुआ है, और ये सभी हमारे उद्यमियों को जरूर फायदा देगा उसके हिसाब से है, और ये जानकारी के लिए आपका है। ये पूरे ओल्ड डिफिनेशन यहाँ पे है जो पुराने थी, ये बहुत दिनों से हमारे पूरे देश की उद्यमियों की और एसोसिएशन की मांग थी, उसके लिए सरकार ने इसमें जो है ये कदम उठाया है। तो इसके बाद मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो है जो हमारा इंडियन बैंक सरफसी कोड, एक छोटे चीजें हैं, हमारे कोई भी स्टूडेंट जिनको लॉ में बहुत रुचि है तो वो पूरा एक जो है लॉ फर्म खोल सकते हैं, इंडियन बैंक सरफसी कोड, जो हर चीज जो लॉ से रिलेटेड चीजें हैं वो एमएसएमई के उद्यमियों को फायदा जो है हेल्प करेंगे, इस सेक्टर में काम कर सकते हैं जो आर्ट के हमारे स्टूडेंट्स हैं। इसी तरह से एनसीएलटी कोड अभी जो डिसीजन लिया सरकार ने, अनाउंसमेंट किया है, उसमें भी इसका जिक्र किया है कि हम इसकी कोर्ट की संख्या बढ़ाएंगे ताकि एमएसएमई के उद्यमियों का जो मामले हैं जल्दी जल्दी निपटा सकें और एक समयबद्ध न्याय उनको मिल सके। तो मेरे मैं यहाँ पे इसलिए किया हूँ, डू नॉट फियर, डरने की जरूरत नहीं है आपको। आपके लिए जो है पब्लिक प्रोक्योरमेंट पॉलिसी है तो 25% रिजर्व करती है आपके लिए, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या डिपेंड ऑर्गेनाइजेशन जो हमारे है वो आपसे खरीदेंगे, इससे आपको काम भी मिलेगा। इस तरह से एमएसएमई एक्ट है आपके लिए, उसी एक्ट में जो है समाधान पोर्टल का प्रोविजन है जिससे आप 45 दिन से ज्यादा आपको कोई पैसा रोकता है तो समाधान पोर्टल पे आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं और वहां पे डाल करके, और इन जो है पोर्टल पे जो दिया हुआ है इस पे बहुत चर्चा पीछे कई दिनों से भी हो रही है कि हमारे एमएसएमई के उद्यमियों को, ये देखिए यहाँ पे अनाउंसमेंट आप पैकेज में भी है कि हमें उनको आने वाले 45 दिन में अनाउंसमेंट के बाद उनके सारे मामले क्लियर करना है ताकि उनको पैसा मिले, डिमांड जनरेट हो सके और वो अपना काम कर सकें, तभी आगे इस पोस्ट COVID-19 की सिचुएशन के बाद हम आगे बढ़ सकेंगे। दोस्तों आत्मनिर्भर भारत अभियान के इस ढेर सारे जो लिक्विडिटी सपोर्ट में है तो कई बार नेशनलाइज बैंक पैसे वो अच्छे से जांच परख के देते हैं क्योंकि उनके पास पब्लिक का पैसा होता है दोस्तों, इसलिए यहाँ सरकार ने अभी क्या किया एनबीएफसी और उनके लिए भी किया है ताकि एनबीएफसी जल्दी से जिसकी नीडी को वर्किंग कैपिटल चाहिए कुछ चाहिए उनको जल्दी से फंडिंग कर सकें, और उस फंडिंग में सरकार पीछे से गारंटी लेगी तो हमारे उद्यमियों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसलिए अभी आपके पास एक और दरवाजा खुल गया है कि आप एनबीएफसी से भी लोन ले सकते हैं बिजनेस के लिए। इस तरह से आत्मनिर्भर भारत अभियान बनाने की कदम की तरफ एमएसएमई सेक्टर के लोगों के सपोर्ट के लिए डिफरेंट प्रोविजंस और अनाउंसमेंट हुए हैं, वहीं से मैं ये चीजें उठाकर यहाँ पे रखा हूँ। सिर्फ आपकी जानकारी के लिए क्लस्टर बेस्ड जो अप्रोच होने वाली है यहाँ पे देखिए, चाहे वो मैंगो हो यूपी में, केसर हो चाहे वो जम्मू कश्मीर में, बम्बू मिशन पे बहुत काम चल रहा है। अभी तक पूरे देश में बम्बू से रिलेटेड जो चीजें होती थी जो आदिवासी लोग जंगल से निकाल के काट के लाते थे उसी से बाद में वो जो है कुछ चीज बनता था, लेकिन इसकी प्रोडक्शन की बात अगर करेंगे भी तो 3-4 साल लग जाएंगे, लेकिन वो हमको करना ही पड़ेगा ताकि हम डिफरेंट टाइप की चीजों बना सके और प्लास्टिक का एक रिप्लेसमेंट है वो ढूंढ सके। तो ये सब चीजों पे चल रहा है। चिली पाउडर इन आंध्र प्रदेश जो है टॉपिका जो है ये जो है वहां पे अपना तमिलनाडु में एक है क्लस्टर वो चीज दिया है। इस तरह से केरला में ढेर सारे क्लस्टर हैं। कहने का मतलब है आने वाले समय में हमारे स्टूडेंट किसी क्लस्टर में या तो जॉब करेंगे या तो क्लस्टर का कोई एक इंटरप्राइज बन के पार्ट होंगे। ये सारे प्रोविजंस इसमें दिया हुआ है, सरकार ने जो डिसीजंस लिए हैं वो आपने इस स्क्रीन में देख लिया होगा और पढ़ा ही भी होगा, इस चीज पे मैं नहीं ज्यादा बात करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर जो है ये आत्मनिर्भर भारत की तरफ टीओपी टोटल 500 करोड़ की जो बात सरकार ने की है, तो इससे जो जुड़े चीजें हैं ये तो किसान प्रोड्यूस करेंगे लेकिन इसको इस्तेमाल तो एमएसएमई के उद्यमी भी कर सकते हैं, आम पब्लिक भी कर सकती है। टोमेटो ओनियन एंड पोटैटो उसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाना हो, चाहे उनसे वैल्यू एडिड कुछ प्रोडक्ट बनाना हो तो आप इस्तेमाल करते हैं, तो वो सब जो है तो एमएसएमई के उद्यमियों को भी उससे फायदा होने वाला है। ये सब चीजें हैं दोस्तों, आने वाले समय में जो है आप देखेंगे ये सब करेंगे और ये चीजों जो है आपके लिए अवेलेबल हैं। ये सब मैं देखता हूँ। तो पावर सेक्टर जो रिफॉर्म्स हैं उसकी भी पास सरकार ने की है। आप सोच रहे होंगे कि मैंने इस स्लाइड को यहाँ पे क्यों रखा, इसलिए रखा क्योंकि मैं आपको बता सकता हूँ हमारे उद्यमियों का भी है एमएसएमई की, तो एमएसएमई के उद्यमी ही CTPT बनाते हैं, करंट ट्रांसफार्मर, छोटे ट्रांसफार्मर, वही उसकी डिफरेंट इंसुलेटर बनाते हैं, वही छोटे जो है उद्यमी उनकी जो है सर्विस प्रोवाइडर है उनको कनेक्शन करके देते हैं। ये सब छोटे छोटे इंटरप्रेन्योर ही जो पावर जनरेटिंग कंपनी या स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड एक बड़ा कंपनी होगा, जरूर होगा, उसमें छोटा एमएसएमई नहीं हो सकता।
लेकिन उनके सारे काम करने वाले बहुत से लोगों को मैं जानता हूँ, इवन BHEL के बहुत से कस्टमर उनको जो सप्लाई करते हैं सब MSME सेक्टर के लिए होगी। तो अगर पावर सेक्टर में रिफॉर्म होगा तो ये हमारे जो है उद्यमियों को, हमारे स्टूडेंट्स के लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेशन को बढ़ाएगा और इससे ये बहुत ही मोस्ट अवेटेड डिमांड थी जो सरकार ने अनाउंस किया है और MSME सेक्टर को भी ये आने वाले समय में सहारा देगा, क्योंकि हमारे MSME सेक्टर के उद्यमी ही कुछ इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं, इसकी कुछ ही कल्टिवेशन लेबोरेटरी है, कोई छोटा छोटा ट्रांसफार्मर बनाते हैं, कोई इलेक्ट्रॉनिक कार्ड बनाते हैं, तो पावर सेक्टर के मीटर्स में लगते हैं, तो ये सब चीजें हैं जो हमारे MSME के उद्यमी करते हैं और ये बहुत जरूरी एक सरकार ने कदम उठाया है। इसी तरह से आप देखिए, आपको पॉलिसी फ्रेमवर्क सपोर्ट भी करेगी सरकार, चाहे बड़ी कंपनियां हो चाहे छोटी कंपनियां हो, डिस्क्रिमिनेशन आप कंपनी एक्ट में थोड़ा चेंज लाएगी, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए जो जरूरी कदम है वो उठाएगी सरकार, जिससे वो MSME के उद्यमियों के साथ साथ लार्ज इंडस्ट्री को भी सपोर्ट मिल सके। इसी में देखिए, मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए सरकार IBC रिलेटेड मेजर्स मिलेगी, इंडियन बैंक कोड, ताकि लोन लेने के बाद हमारे जो स्टूडेंट्स हैं या हमारे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो लोन लेने के बाद उनका बिजनेस NPA में जाने से पहले उनको कुछ MSME के लोगों को सहूलियतें मिलें। ये जो है सारी चीजें हैं, ये सब आप देखेंगे कि ये मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता, पर आपको ये मेरा बताने का ये मतलब ये है कि स्पेशल इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क फॉर MSME अंडर सेक्शन 240A ऑफ द कोड टू बी नोटिफाइड सून, मतलब हमारे जो MSME के उद्यमी हैं उनको अलग से थोड़ा सरकार प्रोविजन देगी, क्योंकि कोई भी MSME का उद्यमी ये नहीं कभी चाहता कि वो लोन ला के काम ना करे, क्योंकि वही उसकी जीविका का साधन होता है, उसके 2-4 एम्प्लॉय होते हैं, तो इसलिए वो इतना बड़ा डिफॉल्ट करने की कभी भी उसकी नियत नहीं होती। लेकिन अभी कोरोना की सिचुएशन में या किसी नेचुरल कैलामिटी में पूरे देश अक्रॉस ऑल ओवर इंडिया या महाराष्ट्र में कहीं भी उसका बिजनेस नहीं चलता है, उसका माल नहीं बिकता है, तभी कुछ समस्या आती है, तभी वो जो है उसको बिजनेस के लिए NPA की सिचुएशन आती है। तो कहने का मतलब यह है इसमें भी जो है, इसलिए आपको जो है सोचना चाहिए कि ये जो है आने वाले टाइम में जब इसको कर देगी सरकार तो ये भी हमारे MSME उद्यमियों को ही सपोर्ट करने वाला है। ये चीजें मैं बहुत सा आपको पीछे बताया हूँ, उसी क्रेडिट गारंटी स्कीम में सरकार ने अलग से फंड दिया है, तो इंडियन बैंक करप्सी कोड के लिए आप वहाँ पे देखेंगे तो प्रोविजन दिया हुआ है। ये थोड़ा मैं साथ में चलता हूँ, जो इसके लिए रिजर्व बैंक ने भी गाइडलाइंस जारी किया है और वो आप देख सकते हैं कि कैसे रिजर्व बैंक भी इस चीज को मॉनिटर करते रहता है कि कैसे MSME के उद्यमियों को इन सब चीजों में सब हेल्प कर सके। इस तरह से सरकार का देखिए, कोर्ट का जो आदेश है 4/7/2009 के मद्रास ये कंपनी का नाम भी लिखा है, उसमें जो है कोर्ट ने खुद बोला है, तो मैं अभी आपको बोल रहा था कि MSME के जो उद्यमी हैं उनको सीधे जबरदस्ती बंद करके NPA नहीं घोषित कर देना है, उनसे पूछना है, उनका रेजोल्यूशन प्लान समझना है, तभी उसको NPA कोई कर सकता है। ये चीजें हमारे उद्यमियों को पता होना चाहिए और इन चीजों को देखना चाहिए, क्योंकि उनकी कभी अनियत नहीं है, वो बिजनेस नहीं करना चाहते, जरूर करना चाहते हैं, इसलिए उसके संबंधित ये सारी चीजें मैंने यहाँ पे दिया दोस्तों। आइए आगे चलते हैं, हम देखते हैं कि हम आपके लिए अलग दूसरी चीज क्या हेल्प कर सकते हैं। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट MySME.gov.in का वेबसाइट का ये स्क्रीनशॉट है, उसको आप देखेंगे तो वहाँ पे सारे लिंक हमने दिया है। इस तरह से ये सारी स्कीम्स कहीं ना कहीं किसी माध्यम से आपने मुझसे हमारे लोगों से सुननी होगी, या जो अनाउंसमेंट ऑफ पैकेज है उसमें भी आपने देखा होगा ये सब चीजें। फाइनेंशियल सपोर्ट टू जेट सर्टिफिकेशन स्कीम, स्टूडेंट्स को समझना चाहिए कोई कंपनी का रेटिंग जो है इंटरनेशनल रेटिंग, डिफरेंट टाइप का रेटिंग होता है, उसके रेटिंग कंपनियां हैं, लेकिन यह हमारा जेट सर्टिफिकेशन हमारे मैन्युफैक्चरर को अपॉर्चुनिटी देता है कि वो बता सकें कि उनका प्रोडक्ट में जीरो डिफेक्ट है, क्या डिफेक्ट लेवल है, और वो इन्वायरमेंट के लिए जीरो इफेक्ट है देता है। तो ये एक स्कीम है जो हमारे उद्यमी इसको ले सकते हैं, और इसका बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। आप जो है इसकी गूगल में सर्च मारिए, आगे को उद्यमी होने के नाते आप इसको ऑनलाइन भरिए, खुद ही अपनी कंपनी को एवेल्युएट करिए। एवेल्युएट करने के बाद क्वांटी काउंसिल जो इसके कंसल्टेंट्स वो आएंगे, आपने जो रेटिंग बताया है वो देखेंगे कि वही है क्या, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ लेंगे और आप जाके आपको चले जाएंगे और वो आपको सबमिट कर देंगे, आपको रेटिंग मिलेगा जेट सर्टिफिकेशन रेटिंग। इसके लिए 50 पैरामीटर हैं, जो अगर करते हैं आप तो आपको समझ में आएगा कि आप किस लेवल पे हैं, आपके केवल में हर चीज का इसमें नंबर है, आप अपने एम्प्लॉई का ध्यान रखते हैं, आपके पास कैंटीन है क्या, आप एनर्जी एफिशिएंट मेजर अप्लाई करते हैं क्या, आप जो ग्लोबल स्टैंडर्ड 50 हैं उसमें से बहुत सी चीजों को आप उसमें पूछेगा
वो चीज है तो आप अफोर्ड करिए, नहीं तो नहीं बोलिए। तो जो लेवल इसमें बाद में इम्प्रूवमेंट का भी चांस है। तो अगर आप डिफेंस में कल कुछ डील करना चाहते हैं तो जेट डिफेंस रेटिंग उसमें अलग से 25 पैरामीटर है। तो जेट डिफेंस के लिए टोटल 75 पैरामीटर है। तो ये पूरी वेबसाइट में आप जाएंगे और समझें कि जेट सर्टिफिकेशन एमएसएमई सेक्टर के लिए लोग अगर लेते हैं तो उनको डिफरेंट टाइप का सब्सिडी है। देखिए एक नॉर्मल बड़ी कंपनी लेगा तो उनको नहीं है, एमएसएमई के उद्यमियों के लिए इसमें अलग से सब्सिडी भी है। ये पूरा डिटेल में आप जाएंगे तो समझेंगे, आपको समझ में आएगा। ठीक है, दिन भर प्रैक्टिस हम को मिनिमाइज कर सकते हैं अपने खर्चे पे, जो है उसमें जो है क्लस्टर्स में छोटे छोटे इंटरप्राइज में लीन प्रैक्टिसेस के लिए सब्सिडी के साथ देती है। एक मिनिमम 10 यूनिट्स होना चाहिए स्पेशल फार्म करने के लिए और इन प्रैक्टिस को, सो दैट हम वेस्ट को मिनिमाइज कर सकें और प्रोडक्ट को एक इफेक्टिव कास्ट इफेक्टिव बना सकें, इसके लिए है एमएसएमई सेक्टर के लोगों के लिए। इसके बाद आते हैं डिजाइन एक्सपर्टाइज, इसमें इतने इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए अंडर ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स जो है लोग हमारे स्टूडेंट्स हैं वो भी इसका फायदा ले सकते हैं। डिजाइन एक्सपर्टाइज फॉर मैनुफैक्चरिंग इन एमएसएमई सेक्टर, अब हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनको बहुत अच्छा इसमें इंटरेस्ट है तो इसका देख सकते हैं और इसका डिटेल myemsme.gov.in की वेबसाइट दिया हुआ है। इसी तरह डिजिटल एमएसएमई स्कीम, आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं बनाना चाहते हैं कोई सोल्यूशन लेके आएंगे तो उसे कल आगे बोर्ड जो है भेज भी सकते हैं, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर के लोगों के लिए ई पोर्टल सरकार उसमें लॉन्च करेगी ताकि इन सॉफ्टवेयर जो सोल्यूशंस हैं उनको जो है हमारे उद्यमी डाउनलोड कर करके इस्तेमाल कर सकें और जो सर्विस प्रोवाइडर है उसको सब्सिडी के साथ जो है उनको पैसा मिल जाएगा और हमारे इंटरप्रेन्योर को उनका काम हो जाएगा। तो डिजिटल एमएसएमई स्कीम जो है हमारे उद्यमियों को फैसिलिटेट करने के लिए, डिजिटल इंडिया मिशन को सक्सेस बनाने के लिए है। ओके, इसके बाद हम आते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। अगर आप बिजनेस करेंगे तो आपको जरूर अपने जो है अपने नॉलेज का और अपनी चीजों का कॉपीराइट और उसको पैटर्न करना जरूरी है। कल के आप बिजनेस करना चालू कर देंगे और कोई आपकी चीजों को कॉपी मार देगा और आगे आपसे बढ़ जाएगा अगर उसके पास पैसा ज्यादा है, तो आपको अपनी चीजों को इंटरेस्ट में करने के लिए सरकार जो है इसके लिए डोमेस्टिक पैटर्न के लिए 1 लाख रुपये, फॉरन पैटर्न के लिए 5 लाख रुपये तक ग्रांट देती है। इसमें देखना होगा पेटेंट रिम्बर्समेंट 100% एक्चुअल कास्ट, 10% ऑन ग्रांट, ये डिफरेंट प्रोविजंस हैं इसके लिए। आप वो डिटेल में जा सकते हैं कि हमारे लोगों को सपोर्ट के लिए है। इस स्कीम के लिए हमने आपके ठाकुर कॉलेज को रिकग्निशन मिला है और शाह मैडम, कमल शाह मैडम जो इसमें इनिशिएटिव ले रही हैं और इतना एक्टिव हैं, वो उन्होंने इस पे भी कई जो स्टार्टअप फेस्ट भी किया और जो है ये स्कीम जो है आने वाले समय में हमारे नए उद्यमियों को खड़ा करने में मदद करेगा ऐसा मेरा मानना है। और ये जो है जो दो तीन कॉलेज जो मुंबई में जिनको मिला है उनमें से आपका ठाकुर कॉलेज भी एक है, इसको एमएसएमई का इंक्यूबेटर है। इन इंक्यूबेटर सेंटरों में हमारे जो है स्टूडेंट्स के अलावा आसपास के कुछ लोग हैं, पर्टिकुलर सोसाइटी के लोग हैं जो अपना कुछ आइडिया लेके आएंगे, उसमें भी उनको जो है उनको मदद करनी है। इंक्यूबेशन सेंटर आम पब्लिक के साथ साथ स्टूडेंट कॉलेज स्टूडेंट के लिए भी ओपन रहेंगे, तो इसके माध्यम से हम अधिक से अधिक न्यू यूनिट्स को जो है जनरेट कर सकेंगे और उसमें के थ्रू हम अधिक से अधिक नए एंटरप्रेन्योर और उससे अधिक से अधिक एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर सकेंगे। ये चीज़ें हैं दोस्तों। इसके बाद ये पब्लिक प्रोविडेंट पॉलिसी है जो आपको प्रोटेक्शन देता है कि जो है आपको काम मिले पब्लिक सेक्टर एंड ट्रेनिंग स्टेट गवर्नमेंट ये सब जो है 25% अपना माल जो है एमएसएमई सेक्टर से ही लेना है उनको, और इसकी पूरी पार्लियामेंट्री कमेटी भी समय समय पर आती है और उनके परचेज डिपार्टमेंट को चेक करती है, जैसे वो एनडीसी आईएसएल बीपीसीएल या डिफरेंट जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो है जिस क्षेत्र में वहाँ पे रहते हैं उनको चेक करते हैं कि जो उन्होंने पार्लियामेंट में पारित किया एमएसएमई से जो है इस 25% में 3% वुमेन एंटरप्राइज के लिए रिजर्व करके रखा है और साथ में 4% एस सी एस टी के लिए रिमेनिंग जो है जनरल के लिए होता है। इसको इस बात तरह से समझिए, मैं एक एग्जाम्पल दूँ कि भारतीय रेलवे हर साल 1000 करोड़ का अगर जो है प्रोडक्ट एंड सर्विसेज परचेज करती है तो उस 1000 करोड़ में से 25% उनको एमएसएमई सेक्टर से ही करना है और इस चीज को जो है इसमें एक प्राइस प्रेफरेंस भी है दोस्तों। प्राइस प्रेफरेंस ये है कि अगर 100 रुपये कोट करता है जो टेंडरिंग प्रोसेस हुआ, अगर एमएसएमई का उद्यमी या कोई नॉर्मल दूसरा व्यक्ति 100 रुपये कोट करता है और एमएसएमई का उद्यमी 115 करता है, उस केस में हमारे उद्यमी को पता होना चाहिए कि वो जो परचेजर या सर्विस जो लेने वाला डिपार्टमेंट उनसे पूछे और उनकी जिम्मेदारी है कि वो उनको बुलाएं और पूछे कि भाई आप 100 रुपये में देंगे कि नहीं। अगर ऐसा नहीं होता है तो ये भी वायलेशन ऑफ इस एक्ट का पार्ट है, इसलिए आप सजग रहेंगे तभी ये इसको आप लागू करवा पाएंगे। ये सारी चीज है, इसको बोलते हैं पब्लिक प्रोविडेंट पॉलिसी 2012। इसके साथ हम
या डिफरेंट स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स जो करते हैं वो तो मैं पहले भी आपको स्टार्टिंग की स्लाइड में बताया था और हमने इसमें डिफरेंट क्षेत्र में करते हैं, कोई आईटीआई डिफरेंट कॉलेज या नॉन इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के जो लोग हैं या एक नॉर्मल सोसाइटी के लोग हैं, उसमें सिर्फ इंजीनियरिंग या टेक्निकल ही नहीं है, हम दूर दराज के उन इलाकों में भी जाते हैं जहाँ पे जो लोग पढ़ने लिखने से वंचित रह गए हैं, तो जो जैसी स्किल को जिसकी रिक्वायरमेंट है और उस तरह का स्किल प्रोवाइड करने वाला उस डिस्ट्रिक्ट में अगर अवेलेबल है तो हम उनको सारा ये स्किल दे करके उनको उस क्षेत्र में जिसमें उनकी रुचि है उसमें बिजनेस के लिए उनको स्किल देना ये सब करते हैं, जिसको स्किल डेवलपमेंट पीएचडीपी प्रोग्राम के माध्यम से करते हैं। दोस्तों ये चीजें हैं, इसमें डिटेल में भी आप जा सकते हैं, आने वाले समय में हम ट्रेनिंग प्रोग्राम करेंगे। ये मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की एक बहुत अच्छी स्कीम है जिसके तहत हमारे इंडस्ट्रियल डेलीगेशन एसोसिएशन से संबंधित लोग दूसरे कंट्री में जाते हैं और जो है और दूसरे देश का बिजनेस समझ के आते हैं और हम और इसमें गवर्नमेंट सब्सिडी भी देता है उस डेलीगेशन को जब वो दूसरे देश जाते हैं और इसका इस्तेमाल वो जो है फिर वहाँ की चीज़ों को समझ करके अपने देश में वो बिजनेस करते हैं और एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देते हैं। मैं तो ये इंटरनेशनल कॉपरेशन स्कीम खुद ही मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई की स्कीम है जिसका लोग जो है पूरे इंडिया में इसको फायदा लेते हैं। दोस्तों क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम में पीछे बहुत क्लस्टर की बात करते आ रहा था, तो इसमें यही है, इसमें दो प्रोविजन है, सरकार इसमें इन्वेस्टमेंट करती है, ग्रुप ऑफ पीपल जहाँ पे एक जगह पे हैं उनको इन्वेस्टमेंट करके इंफ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट देगी या तो उनको एक स्पेशल कॉमन फैसिलिटी क्रिएट करके देगी, उस कॉमन फैसिलिटी का इस्तेमाल सभी एंटरप्रेन्योर करते हैं और उसको इस्तेमाल करके वो अपने प्रोडक्ट को जो है उससे मार्केटेबल लाइफ लोग कॉस्ट इफेक्टिव बना सकते हैं, सरकार इसमें इन्वेस्टमेंट कर देती है। इसके बाद जो है उस क्लस्टर को और उस सेक्शन 8 कंपनी को खुद जो है क्लस्टर के जो मेंबर्स होते हैं उनको ही चलाना होता है। सरकार इसलिए ऐसा करती है ताकि हम एमएसएमई के लोगों को सपोर्ट कर सकें और आप देखेंगे महाराष्ट्र में कितने क्लस्टर्स हैं, आप गूगल में सर्च मारिए महाराष्ट्र में कितने डिस्ट्रिक्ट में कितने क्लस्टर्स हैं, जहाँ पे जो रिक्वायरमेंट है जो नेचुरल रिसोर्स है वहाँ उस तरह का क्लस्टर है, उस तरह के क्लस्टर में कभी आप उसके एम्प्लॉय बन सकते हैं या कभी उस क्लस्टर का पार्ट बन सकते हैं एज एन एंटरप्रेन्योर, कुछ आप समझिए चीजों को, इसमें जाता मैं नहीं बोलता हूँ। इस तरह से दोस्तों स्फूर्ति, ये थोड़ा जो हमारे स्फूर्ति है और दो एक दूसरी स्कीम है एस्पायर, स्फूर्ति स्कीम जो है ये कौन कौन इसको एलिजिबल हो सकते हैं मैं आपको ये बता दूं, इसको भी डिटेल भी आगे मैंने रखा है। हमारे पास कुछ विलेज इंडस्ट्री में 10-20 100-150 लोग हैं, उनको इकट्ठा करके उनके जो काम करते हैं वो उसको एनहांसमेंट कर करके हम उनको कुछ सपोर्ट कर सकते हैं, उस तरह का ये ग्रुप ऑफ पीपल के लिए एक छोटा क्लस्टर स्कीम टाइप समझ लीजिए इसको। इसमें जो है स्फूर्ति कहलाती है, तो ट्रेडिशनल इंडस्ट्री आर्टिसंस हमारे हैं या कुछ अभी मैं उसको अभी इस डिटेल में मैं इसमें गया जाऊं तो टाइम लगेगा, तो वो सब चीजें हैं इसमें आर्टिसंस और जो वर्कर्स हैं वो 100 नंबर में कम से कम होने चाहिए और हिली एरिया में कम से कम 50 होना चाहिए, तो उसमें गवर्नमेंट फंडिंग करके उनको जो है कुछ फैसिलिटी चाहिए, उनको उनको कुछ समस्या है वो साफ करके देती है ताकि वो इसको अब इस माध्यम से समझिए। मैं अगर बोलूं कि किसी एरिया में मान लीजिए मूर्ति बनाने वाले हैं, गणेश मूर्ति आपके रायगढ़ में बनाने वाले हैं, किसी एरिया में कुछ लोग हैं जो बुनकर हैं, उनका कुछ समस्या है उस एरिया में, उसको साफ करने के लिए 100 लोग अगर आते हैं उसके हिसाब से गवर्नमेंट इसमें फंडिंग करता है, छोटा क्लस्टर बना के देता है, तो जो पीछे बड़ा क्लस्टर है वैसा टाइप का चीज नहीं है। इसको फंड फॉर रीजनरेशन ऑफ ट्रेडिशनल इंडस्ट्री, मान लीजिए कहीं किसी एरिया में कुछ दूसरा कुछ काम करने वाले हैं, ट्रेडिशनल उनका कुछ बहुत दिनों से आर्ट चला आ रहा है, उनको हेल्प करने के लिए स्कीम है। इसमें जो है मैं अभी आपको एक आपको कॉन्फिडेंस बूस्टर के नाम पे अगर बताऊं तो मैं थोड़ा यहाँ पे इसको कर देता हूँ, तो देखिए अभी जो है क्वायर इंडस्ट्री से रिलेटेड जो है डिस्ट्रिक्ट भी दिया हुआ है, या अगर हमारी वेबसाइट में जाएंगे तो आपको इम्प्लीमेंटेशन एजेंसी का यहाँ नाम दिया है और कौन से डिस्ट्रिक्ट में क्या है ये जो है आया हुआ है, तो अगर इसमें देखें मैं डिस्ट्रिक्ट किधर है हनी का है, ये देखिए सिंधुदुर्ग में 149 लाख और सिंधुदुर्ग में ही है ये क्वायर बोर्ड का, तो देखिए बीड में के भी ऐसे के थ्रू नागपुर में सतारा में ये डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में इस क्लस्टर में इतना फंडिंग ऑलरेडी हो चुका है और वो किस रिक्वायर मतलब जूट से रिलेटेड जो रेसा है उससे रिलेटेड इंडस्ट्री का रिलेटेड था, हैंडीक्राफ्ट का है, फूड प्रोसेसिंग का इसमें स्पोर्ट में फंडिंग हुआ, बम्बू का हुआ है, बम्बू रिलेटेड चीजें पुणे में ये देखिए 122.62 ये सब हमारे वेबसाइट में दिया हुआ है। ये मैं आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए इधर रखा हूँ, अभी आपको ना लगे कि मैं ये सब बताते जा रहा हूँ और कुछ होता नहीं है, अभी आपको समझ में आए और वो सारे कौन कौन सा क्लस्टर किधर बात चल रही है।
हेलो मैडम, आ रहा क्या? ठीक है, मैं आगे थोड़ा ही बचा है, 5 मिनट लगेगा, गड़बड़ हो गया। ठीक है, तो स्फूर्ति के बाद अलग है। हाँ हाँ, तो ये मैं आपको दिखा रहा था, तो इसके बाद आइए देखते हैं कि अगर इन्हीं चीजों में जो स्फूर्ति में चीजें एक्टिविटी है उसमें कुछ इनोवेशन है, तो जैसा कि इनोवेशन का स्कीम है वैसा ही है, उसी चीज को इनोवेशन उसमें कुछ है, तो कुछ एजेंसी के माध्यम से हम उनमें कुछ चेंज ला सकते हैं, प्रोडक्ट को अच्छा बना सकते हैं, उनके काम में कुछ कमियां हैं उसको सुधार सकते हैं। तो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री उससे रिलेटेड ये हमारा जो है दूसरा है जिसको बोलते हैं एस्पायर, तो इसमें भी जो प्रमोशन इनोवेशन इन रूरल इंडस्ट्री या एंटरप्रेन्योरशिप, इसका पूरा अगर हम देखें तो इसका पूरा डिटेल जो है भी वेबसाइट में दिया हुआ है। इसमें जो लाइवलीहुड बिजनेस हमारे उधर के लोग हैं, NSIC, KVIC, डिफरेंट हमारे डिपार्टमेंट के माध्यम से ये स्कीम चलता है, ये भी हमने वहाँ पे पूरा डिटेल में दिया हुआ है। ये उन लोगों के लिए है जो बहुत बड़े बड़े जो इंटरप्रेन्योर नहीं है लेकिन वो कुछ अपने आजीविका के लिए कुछ करते हैं, तो उसके सपोर्ट के लिए एस्पायर स्कीम है। और अगर मैं आपको बताऊं कि अभी तक करंट सिचुएशन क्या है, तो इसको थोड़ा ऊपर रखूं, तो आप देखिए कि हमने लाइवलीहुड बिजनेस इंक्यूबेटर LBI बोलते हैं, तो देखिए आप नासिक, पुणे, नागपुर, वर्धा में हमारा महात्मा गांधी जो रीजनल इंस्टीट्यूट है उस पे, और सतारा में, पुणे में, बारामती में और नासिक में, देखिए ये डिफरेंट जो है ऑलरेडी फंडिंग हुआ है। तो ये लाइवलीहुड बिजनेस छोटे छोटे लोगों का, ग्रुप टाइप के लोगों का सपोर्ट सिस्टम, इकोसिस्टम के लिए सरकार उनको करती है, और इसको करके देने वाले एक्सपर्ट एजेंसीज होती हैं जो इसमें लोगों को हेल्प करके देती हैं, तो इसलिए इसमें जो इम्प्लीमेंट, क्योंकि वो लोग जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है या उनको कुछ इन चीजों की समझ नहीं है, वो थोड़े जो है इंक्यूबेटर को चला सकते हैं, तो यहाँ को जो है उसके लिए भी उसमें स्कीमें दिया है कि कौन कौन से लोग इसमें एलिजिबल हो सकते हैं। और तो ये सब जो चीजें हैं इसमें हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कल के इसका किसी क्लस्टर या किसी का एक एस्पायर क्लस्टर का वो खुद कर सकते हैं, इसलिए मैं इसको उनको बताना चाहता था, क्योंकि हमें अगर विलेज लेवल में जो असहाय लोग हैं, लोग जिन जो सिर्फ काम करना जानते हैं और पैसा कमाना नहीं जानते हैं, उनकी कुछ समस्या को दूर करने के लिए हमारे जो टेक्निकल एक्सपर्टाइज है या हमारे जो स्टूडेंट्स हैं डिफरेंट क्षेत्र में, वो जो है उनको मदद कर सकते हैं। और वो इस बिजनेस इंक्यूबेटर का इसमें सरकार एक दो तीन साल तक मदद करती है फाइनेंशियल डिफरेंट स्टेप्स में, इसके बाद आपको खुद वो चलाना है, सेल्फ सस्टेन हो जाना है, स्टार्टिंग में जो सपोर्ट है वो सरकार देगा, आगे आपको करना है उसमें कैसे उसको चलाना है, ये चीजें हैं, इसमें भी डिटेल में आप जा सकते हैं। इस तरह से SC ST के जो लोग हैं उनके एंटरप्रेन्योरशिप जो करते हैं उनको पूरा डाटाबेस के लिए सरकार ने NSIC जो हमारा ऑफिस है उनके माध्यम से एक उनके लिए SC ST हब बनाया हुआ है, तो उसमें आप रजिस्टर हो जाएंगे उद्योग आधार करने के बाद, तो उससे भी आपको बहुत हमारे इस सेक्टर के जो एंटरप्रेन्योर्स उनको फायदा मिलेगा। COVID-19 से रिलेटेड जो सपोर्ट सिस्टम है SIDBI का, स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट के लिए जो हमारा एक बैंक है, तो उसके ऑनलाइन इस तरह जब उनके वेबसाइट में जाएंगे ये दिखेगा, तो हमें 1, 2 और 3 तरह की वहाँ पे स्कीम है जो COVID-19 से सिचुएशन से डील करने के लिए उन्होंने यहाँ पे लॉन्च किया है, ताकि इस कठिन परिस्थिति में हम अपने एंटरप्रेन्योर को हेल्प कर सकें। तो उसमें जो गवर्नमेंट ने स्कीम्स जो है अनाउंस किए हैं उसमें से ही वो फंड देंगे वर्किंग कैपिटल के लिए, जो COVID-19 स्टार्टअप असिस्टेंट स्कीम है ये 2 करोड़ तक के लिए है। इसके बाद एक हमारा जो है MSME के जो लोग हैं, स्कीम फॉर स्पेशल लिक्विडिटी सपोर्ट चाहिए, अभी समय उनको कुछ बनाना है, COVID-19 से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट बनाना वो चाहते हैं, तो उस समय उनको कुछ समस्या आ रहा है, तो SIDBI की जो लिक्विडिटी सपोर्ट MSME है वहाँ पे देखेंगे एक ये स्कीम है जिसका वो फायदा उठा सकते हैं। तीसरा है उनको वर्किंग कैपिटल की समस्या है तो सेफ स्कीम है SIDBI असिस्टेंट टू फैसिलिटेट इमरजेंसी रिस्पॉन्स अगेंस्ट कोरोना वायरस, इसमें जो अभी देखेंगे आप तो क्वांटम मैक्सिमम आपको 50% पर एनम जो इंटरेस्ट रेट है 5 से 18 महीने के लिए आप लोन वर्किंग कैपिटल लोन ले सकते हैं, और उसमें इसकी मदद से आप बिजनेस कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि हमारे इस सिचुएशन में हम जो है अभी हमारे इसके अंतिम चरण में आ गए हैं, तो डिफरेंट जो माध्यम से YouTube हो चाहे Facebook हो या डिफरेंट माध्यम से जो हमारे दर्शक, हमारे दोस्त, जो हमारे इंटरप्रेन्योर्स, जो हमारे उन सभी को
Hello. Hello. Madam Sahib, वो disconnect हो गए. Hello. Am I audible? Yes, madam. Yeah. I think sir has finished, no? So can I take questions, sir, now? Yes, madam. Please go ahead. There are some questions. People have appreciated, first of all, the content delivered on the webinar. Then they are asking, how can we get the directory of existing and upcoming MSME organizations and their product and area of services? Existing MSME database, from where they can get? Shailendra sir, are you there? Hello. Shailendra sir. Shailendra sir, are you there on the line? Shailendra sir, madam, wo exit ho gaye, wapas se join kar rahe hain. Achha, okay. Then we'll wait for 2 minutes. Let him. Yeah. Shailendra sir, please go ahead. हाँ आ रहा है, आवाज आ रहा है? हाँ अभी आ रहा है सर. Okay, sorry for interruption because I don't know how this was disconnected. Almost we have actually reached at the last moment. So we have to support the entrepreneurs in आ रहा है आवाज? हाँ जी सर. Different माध्यम से तो मेरे जो different हमारे students हैं, different entrepreneurs हैं आपके, तो उनकी families हैं या जो हमारे different college के PPOs हैं, वो जो हमारे इस जो है माध्यम से हमसे जुड़े थे, मैं सब उन्हें सब उन सबको धन्यवाद करता हूं. मैं मेरे ऑफिस के हमारे निदेशक महोदय, हमारे सीनियर वशिष्ठ वरिष्ठ सभी जो लोगों को भी धन्यवाद करता हूं कि वो उनके वो जो है सर, आप अपना वीडियो ऑन कीजिए सर. वो जो उन्होंने मुझे सपोर्ट किया ताकि हम जो है आया क्या अभी? हाँ जी सर, हाँ जी, प्लीज गो अहेड. ये विजिबल है सर? विजिबल है. हाँ, मैं ये बोल रहा था कि हम चाहेंगे कि आगे चल के, क्योंकि बहुत सी चीजें हम यहाँ पे कवर नहीं कर पाए हैं, तो हम इन्हीं शब्दों के साथ आप हमारे, हमने एक छोटा सा प्रयास किया है कि हम लोगों तक पहुंच सकें ताकि उनकी समस्याओं को, उन्हें विभिन्न तरह के बहुत से एंटरप्रेन्योर्स हैं, एंटरप्राइज हैं, हम सब पे आज बात नहीं कर सकते इतने ब्रीफ उसमें, तो वो सभी लोग जो हमसे इसमें जुड़े हुए थे, मैं उन सबों को धन्यवाद करता हूँ. मैं उनको यही करना चाहता हूँ कि हम सक्सेसफुल बने और एंटरप्रेन्योर बने, और जो स्कीम्स हैं उसके रिलेटेड जो चीजें हैं, हम उसके लिए आपके सपोर्ट के लिए हमेशा से रेडी हैं. अपने कंट्रोल रूम के माध्यम से हमारे सभी ऑफिसर हमेशा इसमें काम लगे रहते हैं. हमारे निदेशक महोदय भी, इस समय देखिए कि इस कठिन परिस्थितियों में भी रोज ऑफिस जाते हैं हम, तो ये सब जो है एमएसएमई सेक्टर के सपोर्ट के लिए ही है. मैं इतना ही कहना चाहूंगा, ईसाई इतना दीजिए जामे कुटुम समाये, मैं भी भूखा ना रहूं और साधु ना भूखा जाए. दोस्तों, हमें देखना होगा इस समय कि कैसे हम एक इन चीजों को पालन करें. और आज ये जो है कबीर जी का जो दोहा इतना सार्थक हो गया है कि हम सब लोग जो है इतना दूर बैठे हुए हैं और फिर भी हम जो है ये सब चीजों पर विचार कर रहे हैं कि कैसे हम सर्वाइव करें. तो इन्हीं शब्दों के साथ मैं जो है अपने इस पूरे चीज को, इस लाइव प्रसारण को, आप सभी को धन्यवाद के साथ मैं विराम देता हूं. थैंक यू वेरी मच. क्वेश्चन आंसर्स लेना पड़ेगा. हाँ. तो अभी मैं क्वेश्चन रीड करती हूं. दे वांट टू नो फ्रॉम वेयर दे कैन गेट द एमएसएमई, एग्जिस्टिंग एमएसएमई का डेटाबेस, हु ऑल आर क्वालिफाइड फॉर एमएसएमई, व्हाट दे आर डूइंग एंड वेयर दे आर लोकेटेड. आई थिंक देन दे कैन कनेक्ट देयर स्टूडेंट्स विद द एमएसएमई फॉर फर्दर इंटर्नशिप्स और प्लेसमेंट और समथिंग लाइक दैट. तो ऐसा है कि जिस डिस्ट्रिक्ट में जहाँ पर भी वो हैं, उस एरिया में जो एमएसएमईज हैं, उनका अगर उनका स्पेसिफिक कुछ हमारे पास ईमेल आएगा तो हम वो बता देंगे, क्योंकि जो गवर्नमेंट डाटाबेस है वो पूरा तो शेयर नहीं कर सकते, पर वो स्पेसिफिक बताएंगे कि ये बच्चे हैं, इस ब्रांच के हैं, इस तरह के इंटरप्राइज उस डिस्ट्रिक्ट में क्या है, उसके लिए जो हमको कॉन्टेक्ट करेंगे तो हम जरूर उनकी मदद करेंगे, वो चाहे जिस डिस्ट्रिक्ट में, महाराष्ट्र के हो. ठीक है. ओके
अभी उनका एक सेकेंड क्वेश्चन है, इफ स्टूडेंट्स आर डूइंग सम गुड प्रोजेक्ट एंड दे वांट टू अप्लाई फॉर द पेटेंट ग्रांट बट दे हैव नॉट स्टार्टेड देयर स्टार्टअप, डीआईपीपी भी नहीं होगा उनके पास, तो कैन दैट स्कीम ऑफ आईपीआर सपोर्ट द स्टूडेंट फॉर पेटेंट ग्रांटिंग, पेटेंट फाइलिंग? उसका जो है पेटेंट उन्होंने लिया है तो उसकी पेटेंट की वेबसाइट में जाकर के वो कर सकते हैं, और अगर उन्होंने वो एमएसएमई नहीं है तो शायद उसका जो डिजाइन पेटेंट लेना है तो डिजाइन स्कीम में उनको इसका प्रोविजन है कि उनको ये मिलेगा हेल्प, लेकिन वो जो पेटेंट के दूसरे सब्सिडीज हैं वो एमएसएमई के सेक्टर के लोगों के लिए ही हैं, तो उसके लिए एमएसएमई का एंटरप्रेन्योर या उद्योग आधार तो रजिस्टर करना पड़ेगा। अच्छा, डिजाइन पेटेंट लेना है तो वो अलग से डिजाइन स्कीम है, उसमें स्टूडेंट के लिए अलाउ है। ठीक है, जेड सर्टिफिकेशन का डिटेल सर कहां से मिलेगा? जीरो इफेक्ट जेड सर्टिफिकेशन स्कीम आप गूगल में डालिए जेड, तब अगर आप अभी बोलेंगे तो मैं बाद में इसमें लाइव दिखा भी सकता हूँ, दे आर बिलिंग, तो ये सारा जो है जेड जो स्कीम है, जेड स्कीम आप गूगल में जाएंगे तो आप वहाँ पे जेड सर्टिफिकेशन स्कीम डालिए। देखिए आपको ये विजिबल है क्या स्क्रीन? स्क्रीन विजिबल हो रहा है क्या? एमएसएमई पोर्टल पे है ना सर जेड? हाँ वो है उधर, और जेड गूगल में डालिए तो भी हो जाएगा जेड स्कीम। ठीक है, तो उसमें डालेंगे तो आप बहुत इजी है और यू कैन डू इट, और कुछ प्रॉब्लम आता है तो वी आर हियर टू सपोर्ट यू एंड दे हैव टू सेंड ईमेल एंड जो भी है हमारे ऑफिस में DCETI-Mumbai@msme.gov.in पे है तो उनकी हम हेल्प करेंगे। ठीक है, डालो ना। और सर कुछ एक्सपोर्ट इंपोर्ट का डेटा बुक अवेलेबल है क्या? नहीं, उस पर अभी गवर्नमेंट जो हमारा उस पर जो डाटाबेस है उसका बहुत ही जल्दी पब्लिश करने वाला है, तो वो आते ही आपको मिल जाएगा, पब्लिक डोमेन में आ जाएगा, अभी वो उसका कंपाइलिंग चल रहा है, तो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट की पूरा किताब पीडीएफ में पब्लिश होगी, जिससे वो तब आएगी तो मैं आपको इनको डिफरेंट माध्यम से आपको या इन लोगों को दे दूंगा, अभी आया नहीं है वो, जल्दी आने वाला है वो। और कुछ एमएसएमई के कुछ एक क्वेश्चन है कि फॉर स्टूडेंट्स इज देयर एनी स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम फॉर स्किल डेवलपमेंट ऑफ एमएसएमई, उनको कुछ एंटरप्रेन्योर बनना है तो कुछ उसमें वो रिक्वायरमेंट भेजेंगे तो हम उसके लिए ग्रांट लेकर के उनके कॉलेज में वो कर सकते हैं, चाहे वो स्किल ESDP फॉर 30 डेज हो, चाहे वो जो MDP तो कॉलेज में नहीं कर सकते, वो एंटरप्रेन्योर्स के लिए है, EAP कर सकते हैं 10 डेज का, तो उसको हमको DCETI-Mumbai@msme.gov.in या MSME DI Mumbai गूगल में सर्च करके हमें ईमेल करेंगे कि हम अपने स्टूडेंट के लिए पार्ट को पहले अपने कॉलेज में जाके उन स्टूडेंट को सिलेक्ट कर लें कि कौन कौन से लोग इंटरप्रेन्योरशिप में आना चाहते हैं, उसमें 25 का एक बैच बना के और एक लिस्ट बना लें और वो सारा हमको ईमेल करेंगे कि हम करना चाहते हैं, तो हम जरूर उसके एक दो महीने में प्लान करके उसके लिए जो प्रोविजन है करके हम वहाँ करेंगे, और लास्ट ईयर हमने किया है कई जगह पे। अच्छा, और किसी भी डिस्ट्रिक्ट पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स भी एलिजिबल है क्या? हाँ साहब है, जो भी 18 इयर्स से ज्यादा जो भी है, 18 इयर्स आप एज होना चाहिए बस, इसी जबर रिक्वायरमेंट जो भी। हाँ हाँ, और फिर वो किसी भी सेक्शन का बंदा हो, चाहे वो 10वीं का हो, चाहे 8वीं फेल हो, या उसके नीचे का हो, या फिर ITI डिप्लोमा इंजीनियरिंग कहीं का भी हो, हमारी जो क्राइटेरिया है वो जो है 18 इयर्स से ज्यादा उनकी एज होनी चाहिए, और वो जब ये करना चाहते हैं तो वो ये चीज और करने और समझने के लायक उनका जो है माइंड सेटअप होना चाहिए। ठीक है सर, एक्चुअली जितने Zoom में क्वेश्चंस थे वो तो मैंने ले लिए। अच्छा, WhatsApp आप Facebook में देख लीजिए, YouTube में कुछ जहीर है क्या क्वेश्चन? सिंह सर मेरे कुछ क्वेश्चंस है। हाँ सिंह सर, मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैसे हमारे इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है या डिप्लोमा के है या कोई ग्रेजुएट्स है और उनको स्मॉल स्केल इंडस्ट्री या मिड साइज इंडस्ट्री उनको डालना है उनका अपने स्टार्टअप के बेसिस पे, तो उसमें आपकी संस्था क्या उनको सपोर्ट कर सकती है, क्योंकि उनके पास अगर मान लीजिए सीड मनी भी नहीं है तो कैसे कर सकते हैं? सीड मनी के लिए जो कोई स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम है उसमें पहले तो उनको देख लें, फिर अदरवाइज दे कैन कम इन द फॉर्म ऑफ PMEGP स्कीम, उसमें 25 लाख तक के प्रोविजन हैं, हम उनकी मदद करेंगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने में एक बैंक की एंड में, जहाँ पे वो अगर वो SC ST या वुमेन एंटरप्राइज के नाम पे आते हैं तो स्टैंड अप इंडिया मित्र पोर्टल पर अप्लाई करना पड़ेगा और हम हैंड होल्डिंग सपोर्ट उनको देंगे,
तो हम उनके सारे सपोर्ट के लिए अवेलेबल हैं और बैंक के एंड तक उनको प्रिपेयर करके एक बैंकेबल फॉर्म में प्रोजेक्ट रिपोर्ट लेके और फिर जाना पड़ेगा। और बैंक जरूर से लोन देते हैं, हमारे पास सारा पूरा डाटाबेस रहता है, अगर उनका प्रोजेक्ट एग्जीक्यूटेबल हो रहा होगा, प्रॉफिटेबल रहेगा, तो जरूर उनको हेल्प करेंगे और हम उनके हेल्प के लिए हमारे जो है डिफरेंट माध्यम से ईमेल से डिफरेंट तरीके से और कंपनी भी हमको अप्रोच कर सकते हैं। क्योंकि ये प्रोसेस सर बहुत सारे बच्चे रहते हैं जो एंटरप्रेन्योर्स बनना चाहते हैं बट उनके पास पैसे नहीं रहते हैं, उनकी इकोनॉमिक कंडीशन इतनी स्ट्रांग नहीं रहती है कि वो ऐसा रिस्क। हाँ तो हाँ ठीक है, वो ऐसा प्रोजेक्ट लेके आइए, हम केस टू केस देखेंगे और उनकी हेल्प करेंगे, ठीक है। सर दूसरा क्वेश्चन था सर, जैसे अभी हमको बच्चों को एक करियर पाथ देना है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, जैसे अभी हम कैंपस प्लेसमेंट की बात करते हैं फिर हायर स्टडीज की बात करते हैं और कैंपसेस में हम एंटरप्रेन्योर्स की बातें नहीं करते हैं और अगर करते हैं तो नंबर बहुत कम है। यस, तो अगर हम उसको करिकुलम में लेके आ सके एमएसएमई के थ्रू तो वो हम कैसे कर सकते हैं ताकि हमारे करिकुलम में आए और कम से कम 10% बच्चे जो है वो एमएसएमई के लिए मोटिवेट हो। तो उसके लिए ऐसा है कि आप हमेशा, एक मिनट में इधर ऑन किया हूं, तो ऐसा है कि उसके लिए या तो आप हमेशा से जो भी कॉलेज हो, चाहे इतने मैंने 25 डिस्ट्रिक्ट अभी उसमें दिखाए हैं एमएसएमई डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट, तो ये ऑफिस उन 25 डिस्ट्रिक्ट में के जो कॉलेजेस हैं उनको कवर करेगा, बाकी के हमारा दूसरा ऑफिस नागपुर में वो उनपे कवर करेगा। तो अगर आप हमको बुलाते हैं मोटिवेशन कैंपेन के लिए, बच्चों से बात करने के लिए अपने इवेंट्स में, तो वैसे मोस्टली हम जाते हैं और इस डिफरेंट कैंपेन के माध्यम से हम बच्चों को मोटिवेट करते हैं ताकि वो इसमें आए। और जो बच्चे हायर स्टडी के लिए जाते हैं, जिन्होंने अगर इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के हैं तो वो गेट का एग्जाम देंगे या कुछ यूपीएससी का एग्जाम देंगे, उसके लिए स्पेशल प्रिपरेशन करना चाहते हैं, उनकी फैमिली जैसा उनको सपोर्ट करती है तो उधर जाते हैं। और जो एंटरप्रेन्योरशिप या कुछ बिजनेस करने के लिए आते हैं, उनमें जो इनक्यूबेशन सेंटर्स खोले गए हैं आसपास हैं, तो आपके कॉलेज में खुद जो हमने वो जो है आपने खुद खोला और हम उसमें हम लोग भी भागीदार हो रहे हैं, उसमें वो अपने आइडिया को कन्वर्ट करेंगे। तो बच्चों को मोटिवेट करना बहुत जरूरी है और उनको ये बताना, ये प्रोग्राम जो आज हमने किया उसमें हमने यही बताने की कोशिश की कितना गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं कितना यूजर फ्रेंडली हैं और उसके माध्यम से कैसे वो जो है आज से जो 10 साल पहले 8 साल पहले जो सिचुएशन थी वो अभी नहीं है। अभी एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देने के लिए अभी सरकार भी, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी बोल रहे हैं कि हमको कैसे लोकल प्रोडक्ट को वोकल होकर सपोर्ट करना पड़ेगा, मैंने भी पूरे इंट्रोडक्शन के दौरान वो चीज बोली, तो हमको सपोर्ट के लिए हम हमारा ऑफिस और हमारे सारे ऑफिसर इसके लिए हमेशा तैयार हैं। अगर आप कभी बुलाएंगे तो डिफरेंट कार्यक्रमों के माध्यम से हम आएंगे ताकि बच्चे इसमें इस काम के लिए मोटिवेट हो सके, ठीक है। सर इसी से रिलेटेड दूसरा क्वेश्चन था, इसको हम अपने करिकुलम, बिकॉज हमारा जो इंस्टीट्यूट है ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है और हमारे जैसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट है जो खुद का करिकुलम डेवलप करते हैं, तो अगर हम इनको करिकुलम में डालना चाहते हैं तो कैसा हम इनको डाल सकते हैं, तो करिकुलम हो सकता है कि करिकुलम में डाल सकते हैं, तो आपका जैसे आईसीटी है या यूजीसी जहां से या मुंबई यूनिवर्सिटी से जो अप्रूवल होगा, तो करिकुलम में डालने के लिए तो सरकारें डिफरेंट चैनल के माध्यम से प्रयास कर ही रही है, स्टेट गवर्नमेंट भी, तो आप उसको डालिए और उनसे अप्रूवल ले लीजिए। बाकी उससे रिलेटेड जो टेक्निकल इनपुट्स है या उसी के लिए जो बाकी चीजें हैं वो करने के लिए हम हमारा ऑफिस सपोर्ट करेगा, स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स हैं। वही जानना था कि करिकुलम अगर हमको फ्रेम कराना है तो अगर करिकुलम फ्रेम करेंगे तो हम अपना जो उसमें डॉक्यूमेंटेशन सपोर्ट है वो जरूर देंगे और आप फ्रेम करिए, उसके लिए हम हमेशा से रेडी हैं और हम चाहते भी हैं कि करें, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सर बच्चे लोग जब कॉलेज में रहते हैं, अगर उनको हमको एंटरप्रेन्योर्स बनाना है तो हर एक के करिकुलम में प्रोजेक्ट्स रहते हैं जो नॉर्मली वो फाइनल ईयर में करते हैं, और आज के दिन में वो प्रोजेक्ट का ऐसे स्टेटस है कि वो ब्लैक बुक के फॉर्म में ही रह जाता है, वो प्रोडक्ट नहीं बन पाता है, वो मार्केट में नहीं जा पाता है। वो होता है कि तो सर ऐसे सिचुएशन में आपका क्या सजेशन रहेगा ताकि वो जो ब्लैक बुक बच्चे बनाते हैं वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो? उसमें बच्चों को ऐसा ही कुछ आइडिया लेके आना, ऐसा नहीं माटूंगा या जहाँ कहीं पे जाके बना बनाया प्रोजेक्ट उठा के लाएंगे तो वो कैसे चलेगा। बच्चों को खुद ही सेकेंड ईयर से सोचना चाहिए कि क्या सोसाइटी में कोई प्रॉब्लम है, जिसको इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू सॉफ्टवेयर इम्प्लीमेंटेशन या ऑटोमेशन या किसी चीज को इन्वॉल्व करके उसको सॉल्व कर सकते हैं, वैसे वैसे चीजों को लेके आएंगे जिससे कुछ सोसाइटी का
कॉलम साल होगा तो जरूर वो प्रोडक्ट के फॉर्म में आएगा और उसको हम डिफरेंट माध्यम से प्रमोट करके आगे उसको लेके आ सकेंगे, उसमें एक इंटरप्रेन्योर बना सकेंगे। या आपके कॉलेज लेवल में ऐसा कर सकते हैं कि हमने मान लीजिए एक बैच के स्टूडेंट ने किसी चीज पे काम किया और वो काम अधूरा रह गया और वो बच्चे चले गए कहीं पे जॉब पे चले गए, उनका मन नहीं लगा वो या उनकी कुछ परिस्थिति थी वो उसको छोड़ के चले गए, तो आपकी जिम्मेदारी की उसको अगले स्टेप तक आप जो है अकेले बैच को लें और उनको आगे करवाएं। बाकी हमारा ऑफिस और हमारे डिफरेंट मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट जो है डिफरेंट तरह के आपका क्या प्रोजेक्ट बच्चों ने सोचा है उस हिसाब से उसमें स्कीम में फिट किया जाएगा, उस स्कीम में उस पर इंटरवेंशन किया जाएगा और इंक्यूबेट करके उसको प्रोडक्ट के फॉर्म में लाया जाएगा। तो सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, सिलेक्शन ही हमें ऐसा करना चाहिए कि ताकि वो हम उसको बाद में बेच सके या मार्केटेबल कर सके। समझ रहे आप? यस सर। सर सिंह साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मेरे जो क्वेश्चंस थे मेरे साइड से मैंने आपको पुट अप किया और आपने काफी जस्टिफाइड आंसर दिया और हम जरूर आपकी मदद के लिए फ्यूचर में। हाँ, तो इसके लिए हमने क्या किया है कि हम हर लोगों तक पहुंच नहीं पाते हैं, इसलिए मैंने एक एमएसएमई का हमारा जो ऑफिस है हमने एक यूट्यूब चैनल बनाया है ताकि हम उस डेली टू डेली समस्या और आने वाले समय में हर एक सेक्टर का मैं जो है वीडियो बना करके वहाँ पे डालता रहूँगा छोटा छोटा, क्योंकि अपलोड करना और रिकॉर्डिंग सब में टाइम लगता है, ताकि हम हमारे लोग हैं पब्लिक है वो हर सेक्टर के बिजनेस को समझ सके, उसमें कैसा सहूलियतें हैं क्या उसमें गाइडेंस हम दे सकें। तो इस तरह से हमने उस जो चैनल है बनाया ताकि लोगों तक पहुंच सके और हम स्टूडेंट हमारे विजिटर्स के फॉर्म में कॉलेज में आते हैं ईमेल करिए जो भी है हम हमेशा उनकी हेल्प के लिए रेडी हैं और इसमें कोई संशय नहीं है। तो इस माध्यम से हम इसीलिए जनता से जुड़ना चाहें ताकि हम उनको फ्यूचर में भी असिस्टेंट कर सकें, उनको हम रास्ते में बीच में अधूरा नहीं छोड़ेंगे, उनको पूरा हैंड होल्डिंग सपोर्ट देंगे। ये बहुत जरूरी है, आपने बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिया क्योंकि आज जो बच्चे प्रोजेक्ट करते हैं जैसा लोगों का जनरल इम्प्रेशन रहता है कि कहीं से लाके वो ये कर लेते हैं, तो ये चैनल के थ्रू ऐसा पॉसिबल हो पाएगा कि हम सेक्टर से उसको कनेक्ट करें और उसमें उनको मोटिवेट करें उसी एरिया में प्रोजेक्ट। देखिए बहुत से एंटरप्रेन्योर भी हैं जो लगभग मान लीजिए 60 या 65 के हो गए हैं, उनकी भी इच्छा होती है कि वो नए जनरेशन को कुछ ज्ञान दें। तो अगर आप हमें समय के आप इससे जुड़े रहेंगे और बताएंगे कि इस बच्चे का ये प्रोजेक्ट है तो हम उस एरिया में उस तरह के एंटरप्रेन्योर को या उनसे रिलेटेड जो चीजों को सर्च करके आपको कुछ ना कुछ मदद कर सकते हैं। ताकि जैसे मैं बात करूं कि अभी मैं इस मैं सोचता हूँ इलेक्ट्रिकल व्हीकल एंड चार्जिंग स्टेशन से रिलेटेड करिकुलम मैं 2-3 कॉलेजों से बात करके बना भी रहा हूँ और बात भी कर रहा हूँ और उस तरह का 2-3 कॉलेजों में मैं बैच स्टार्ट करूंगा ताकि इलेक्ट्रिकल व्हीकल रिपेयर एंड मेंटेनेंस चार्जिंग स्टेशन इससे रिलेटेड चीजों पे मैं स्टूडेंट और कॉलेजों के बच्चों के साथ मिलकर काम कर सकूँ और उनको बना सकूँ और उनको आगे एक 30-30 डेज का जो हमारा ट्रेनिंग है उसमें फाइनेंशियल जो सपोर्ट पॉसिबल है उससे लेके हार्डवेयर ला करके उनको मैं उनकी मदद कर सकूँ। तो ये मेरा एक सेक्टर है जिसमें मेरा इंटरेस्ट है, मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ उसी मैं उसमें इलेक्ट्रिकल की चीजें सोचता हूँ और मुझे लगता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है आने वाले समय में एम्प्लॉयमेंट के लिए भी और एंटरप्रेन्योर्स के लिए भी जरूरी होगा, इसलिए मैंने पिछले साल से ही इस पे 2-3 कॉलेजों को बोला है कि हम इस पे काम करेंगे, स्टूडेंट को 25-25 का बैच बनाइए और एक दो कॉलेजों ने मुझे बैच भी बना के दे दिया है और उन्होंने करिकुलम को डिसाइड करने में भी मदद किया है। तो हमारे कॉलेज में ऑफिसर्स डिफरेंट डिसिप्लिन के हैं, अगर स्टूडेंट को कुछ असिस्टेंस और प्रैक्टिकल इनपुट भी चाहिए तो हम उनको जरूर देंगे अगर उसमें काम करते हैं, क्योंकि हमारे इधर भी मैकेनिकल इंजीनियरिंग है सर, उसमें भी बच्चे बहुत इंटरेस्टेड रहते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल वगैरह बनाने में और बहुत लोगों ने बनाए भी है, जैसे बाइसाइकिल है, बाइक्स है, फोर व्हीलर्स है, तो ये मतलब बच्चे बनाते रहते हैं तो उसमें काफी आपकी सपोर्ट की जरूरत है। मैं ये कहना चाहूंगा कि अगर बच्चे इंजीनियरिंग करते हैं तो जरूरी नहीं कोई इंजीनियरिंग का ही बिजनेस करे, मान ली कोई फूड के एरिया में कुछ बिजनेस करना चाहता है तो हमारे जो है पुणे में ही एक लेबोरेटरी है नाफारी यानी FARI, नाफारी जो है डिफरेंट टाइप की एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम करते हैं और हम वहाँ भी एक इंक्यूबेशन सेंटर उनको दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि कैसे फूड के सेक्टर में वो आके आने वाले टाइम में बिजनेस कर सकते हैं, अपना इनोवेशन ला सकते हैं। तो सेक्टर देखना होगा कि स्टूडेंट का झुकाव किधर है, उसमें इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, और टेक्निकल स्टूडेंट है नॉन टेक्निकल, आपके यहाँ तो दूसरे बैकग्राउंड के बच्चे भी पढ़ते हैं MSc के BSc के मैंने जैसा सुना है, तो वो भी बच्चे इसमें अपनी अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, उनको भी निराश होने की जरूरत नहीं है कि सिर्फ इंजीनियरिंग के लिए हम सपोर्ट करते हैं। हमारा जो ऑफिस है वो हमारे जो है
हर क्लास आप जो है एज जो जिनकी एज टीन्स इयर्स एंड अबव है, वो चाहे पढ़ाई किया हो चाहे नहीं किया हो, इंजीनियरिंग किया हो नहीं किया हो, या कुछ किसवीं सेक्टर के लोग हैं, उनकी असिस्टेंस के लिए हम हमेशा उनकी गाइडेंस के लिए अवेलेबल रहते हैं और करते भी हैं, हमारे ऑफिस में आते हैं या हमको फोन करते हैं। ठीक है, थैंक यू सर। जहीर, एनी क्वेश्चन इज देयर फ्रॉम योर साइड? ओवर टू जहीर। यस कमल मैडम, कमल मैडम, क्वेश्चन इज देयर फ्रॉम फेसबुक और? नो सर, व्हाटएवर वाज देयर आई हैव कंसोलिडेटेड एंड आई हैव आस्क्ड द क्वेश्चन एंड नाउ ओनली फीडबैक्स आर कमिंग। From our faculty side, anybody wants to ask anything? Lochan madam has also joined now, so if she has some question. I think madam, we can conclude now. Okay, so thank you very much for the session, and you have said lots of project ideas which we can connect next year with the sector of MSME, so that these students can actually start their own startup. And as I said, there are safety nets given by the MSME, so the chances of failure will be less. We will go through all the schemes in detail, and we will try to connect all our department and student activities with the particular scheme. And surely we will go ahead with your support for all our students and faculty members in coming year. Thank you so much from TCET team. Now I'm concluding the session webinar, as I'm not receiving any questions also. Thank you so much, Shailendra sir. Thank you. सभी आपके मैनेजमेंट को, प्रिंसिपल साहब को अभी दिख रहे हैं और हमारे सभी जाने पहचाने चेहरे हैं, तो मैं इंटायर ठाकुर कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग मैनेजमेंट को भी धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने एक इस परिस्थिति में बच्चों के लिए ऐसा इनिशिएटिव लिया, और हम हमारे ऑफिस के सभी ऑफिसर्स की तरफ से और हमारे निदेशक महोदय साहब की तरफ से आप सभी को धन्यवाद करता हूँ कि हमने आपने हमको इतने जो है जनता से कनेक्ट किया, ताकि हम अपने विचार और अपनी भारत सरकार की चीजों को आम जनता तक रख सकें और हम आत्मनिर्भर भारत अभियान में की तरफ थोड़ा सा आगे बढ़ सकें। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। थैंक यू। हैव अ नाइस डे। ओके मैडम। थैंक यू सर। एंड द मीटिंग मैडम। हाय। ओके। थैंक यू।